world. They were prepared to fight and die for Allah and the glory of his prophet. Ali uses Hasan Baba's voice to explain that these karmatians, they had taken an oath. They swore an oath to serve the seven virtues, abhor the seven vices, open seven doors and close seven doors. Hasan elaborates that butchers, surgeons, atheists, tax gatherers and astrologers, they were all considered as vices. And drinking of wine, inhaling of herbs, the state of ecstasy, daily prayers and the cleansing of infidels were all considered as virtues. Ali weaves in the narrative strands of the now extinct cultural sites of meeting houses. He explains that these cultural places were frequented by karmatians. People of different professions gathered in different meeting houses to feast, pray and to discuss the problems ailing their land and solutions to them. He explains that these sites were not religious ghettos, but places that bred nationalism. So the karmatians gathered in meeting houses and they would think of ways to help the sick and needy, as well as they would think of ways in which bandits could be punished. Now these meeting houses also served as inns for travelers. Now in some of the other Sufi verses which are referred to in this novel, we have love and nature as a theme. So we have Hasan's grandson Salim sing out, "Let us drink our fill from the wine of thy lips. Let us drink to the satisfaction of lovers. Let the hearts that have suffered too much separation become intoxicated and bewildered. Let their love overflow like the seven seas. Let us drink till their hearts are covered in moonlight. Let us drink till in their bliss, in their bliss, in their bliss, the lovers experience. Allah, wa Allah, wa Allah." We learn from Hasan Baba that Sufism encourages its devotees to grow their hair long, and that the reward for leading a perfect life in this world was that one is gifted with the ability to choose the form in which he or she can return to life after death. Knowing that Hasan Baba wanted to be an eagle, Salim sings after his death, "O Sufi, to you the mosque and the tavern were one. The voice of the devout and the cry of the drunk were one. The remembrance of God and the goblet of wine were one. You gave up hypocrisy because for you the throne and the beggar's stool were one. You burned with love because for you the candle and the moth were one. Become light and see, become light and fly because you and the eagle are one." Tariq Ali thus spells out the contribution of Sufi mysticism in the history of Islam. What is most appealing here is the perfect harmony that existed between Islam and the tenets of Sufism. Sufism thus goes beyond religion and mysticism, and in this novels, Tariq Ali has shown them to be a way of living with humanity as the essence of life. Thank you. Now may I request Usha Madam, this session, Anish Tunai de raha hai? Haan ma'am, continue kariye. Is session mein hamare speakers jo actually tay ho chuke hain, wo hai Varsha Chook Madam, Priya Desai, Dr. Sima Shukla, Dr. Rita Chakravarti aur Professor Anna Macron. इनमें से अगर कोई है तो मैं उनको रिक्वेस्ट करूंगी कि वे पेपर सादर कर सकते हैं। Otherwise you can directly call the chairman for his comment on the paper and for his speech. हाँ, मैं फिर से एक बार नाम लेती हूँ। वर्षा शुक्ल मैडम अगर आप हमारे बीच है, डॉक्टर सीमा शुक्ला, डॉक्टर नीता चक्रवर्ती, इनमें से अगर कोई है तो आपके लिए ये टाइम स्लॉट दिया गया है। मनीष ने बहुत अच्छे तरीके से चार सेशंस बनाए थे, कल कोई दिक्कत नहीं आई। दे आर नॉट प्रेजेंट मैम, यू डायरेक्टली कॉल द चेयरमैन। ओके, सो मे आई रिक्वेस्ट प्रोफेसर रवि वैथी जी फॉर हिज स्पीच एंड कंक्लूडिंग रिमार्क्स। प्रोफेसर रवि,
रवि सर प्लीज आप अनम्यूट कर दीजिए, आपका आपका माइक्रोफोन शुरू कर दीजिए. रवि सर इज नॉट एबल टू अंडरस्टैंड हिंदी मैम. रवि सर प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. नाउ इट इज रिक्वेस्ट टू यू टू गिव कंक्लूडिंग रिमार्क्स एंड योर स्पीच. रवि सर यू आर मोस्ट वेलकम इन दिस वेमिनार. अनम्यूट योरसेल्फ एंड प्लीज स्टार्ट योर सेशन. Okay, thank you very much. Two very interesting papers. First, I'll say a few words about the first paper by Dr. Seema Shukla, assistant professor, and co-authored by Mukesh Kumar. Paper titled, A Study of the Transformation of Qawwali in Hindi Cinema. She really looks at the, traces the transformation from the earliest time, the black and white cinema in the 1940s, right up to the contemporary present. And she delineates at least three different phases, 1940s to the 1960s, then 1970s onward to about 1980s, and then from 2000 onwards. The first phase she talks about being more closer to the original impulse of the Qawwali tradition, whereas with the onset of the masala Hindi movies, it takes a much more romantic mode. And in the last phase, she talks about, you know, with the introduction of, or with the incoming of A.R. Rahman, the South Indian music director, it takes on a very different, more dance form, and also the contribution of Nusrat Fateh Ali Khan. This is very interesting tracing of the different phases of the Qawwali in Hindi cinema. Let me move on to Dr. Neeta Chowdhury's Chakravarti's interesting paper on allusion to Sufism in Tariq Ali's works. Many of you probably would know Tariq Ali has written a lot. And here, what Dr. Chakravarti seems to be implying is that Tariq Ali brings out the more liberal or rebellious elements of the Sufi tradition. It's more mystical and sort of a rebellious current in the Islamic tradition. As most of us know that Sufism was one of the main vehicles for the introduction of Islam to India, to the Indian subcontinent. So under Tariq Ali's vision, it seems that Sufism critiques the conventional religious ideas, especially the more legalistic Islamic tradition. It undercuts the conventional religious leaders' message. The notion of oneness is also emphasized, where the similarity between Sufism and Hinduism is, I think, brought out here. The notion of oneness, which is in Advaita Vedanta as well, which is a bit controversial in traditional Islam. So, two very interesting papers. Maybe we can open it up to questions. Any questions from the audience? I'm sure there are many questions.
Yes, any questions from the audience? हेलो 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 मनीष जी. हाँ सर बोलिए बोलिए. हेलो मनीष जी. हाँ मैं डॉक्टर अनिल बोल रहा हूँ. बहुत ही बढ़िया वेबिनार चल रहा है. आज थोड़ा आवाज में खराबी है. कोई बात नहीं, नेटवर्क का होगा. आवाज में खराबी नहीं है सर. जो पार्टिसिपेंट्स हैं सबने ऑडियो वीडियो, अगर मैं सबको म्यूट कर रहा हूँ तब तो मैं आपको सुन पा रहा हूँ. अगर मैं अनम्यूट कर रहा हूँ तो मींस दे आर नॉट कंफर्टेबल. जी जी. आप प्लीज अपना सवाल पूछिए. ये जो सूफीज्म है इसमें मैं कल से जो पढ़ रहा हूँ सुन रहा हूँ, इस पर दुखवाद का भी प्रभाव है. मतलब जीवन की विरक्ति की भी बात सूफियों ने की है, जो दरवेश और ये सब आया जी, है पेपर जी, में जी, जी. तो क्या इन पर बुद्ध का भी प्रभाव देखा जा सकता है सूफियों पर, क्योंकि ये भारतीय परंपरा से बहुत प्रभावित हैं, वेदांत से भी बहुत प्रभावित हैं. ठीक है. तो सर, मैं ये जानना चाहूंगा कि आपका क्वेश्चन मैं चेयरमैन सर को फॉरवर्ड करता हूं. जी, धन्यवाद. रवि सर, वैथी सर, उनको अनम्यूट करने के लिए बोलिए. अनम्यूट करने को बोलिए, वो म्यूट है. वैथी सर, यस वैथी सर, आर यू गेटिंग माय वॉइस? या आई कैन हियर यू. Yeah, we have just received a question from our one professor from Mumbai. He's the senior professor from the Department of Hindi. He is just willing to know that is there any type of effect of Buddhism on the whole Sufism, on the philosophy of the Sufism? Is there is any effect of Buddha or his philosophy? Maybe I'm the chairperson, not really an expert on Sufism. I haven't heard of it, especially in the Sindh area when Islam came to the Indian subcontinent. It replaced many of the Buddhist communities in the northwest. Perhaps there had been mingling of ideas between the local Buddhist tradition and incoming Islamic tradition, but that hasn't been, as far as I know, very much talked about. The Sufi tradition and its relationship to the Bhakti Sant tradition, and how it melded and produced, a sort of a synthesis, a syncretistic tradition, is what people have worked on. one more possibility is there, sir, that what Sufism is talking about in collective manner, they are talking about the love, affection, peace, nature, and all the things. The same type of teaching we are getting in Buddhism also by Buddha. So somewhere we can correlate, but directly this is very hard to find any relation with the Sufism and Buddhism. This is what I can understand with the simplicity of my understanding of Buddhism and Sufism. Any other participant? Yes. With the permission of chair, may I speak few words? Ravi ji, may I? Yes. As a history person, I want to focus that there is certainly impact of Buddhism on Sufism. अगर उनके जो तत्व है तौबा, दैट इज प्रायश्चित, वरा, संयम, धर्मपरायणता, सब्र, शुक्र, खौफ,
रजा, तवक्कुल, रिजा, ये जो उनके तत्व है वो बहुत ज्यादा अष्टांग मार्ग की तरफ से जाते हैं। तो डायरेक्ट नहीं, सिंपलिसिटी जो है उसपे ये जो है प्रभाव जो है बुद्धिज्म का वो जरूर रहा होगा। और जैसे कि बताया जाता है सूफी शब्द का इटिमोलॉजी जो है वो मोटी ऊन के कपड़े वो जो पहनते थे उससे सूफीज्म का सूफी शब्द का उगम हुआ है। ये जो 869 में लेखक बासरा जाहिज, बासरा का जो जाहिज करके लेखक है, उन्होंने सबसे पहली बार सूफी शब्द का प्रयोग किया था। और ग्रीक फिलोसोफर्स मानते हैं कि सोफिया यानी धार्मिक ज्ञान ये ऐसा अर्थ होता है सूफी का। मगर उसका अगर हिंदी इंडिया का कल्चर देखा जाए, उनके अगर सिलसिला देखे जाए, सुहरावर्दी एंड उनके खनका देखे जाए, नक्शबंदी, सुहरावर्दी, उनकी पीर मुरादी जो शैली है वो सब देखते हुए ऐसा लगता है कि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली बुद्धिज्म का, बुद्धिज्म की लॉ ऑफ ह्यूमैनिटी का उनके ऊपर जरूर प्रभाव रहा होगा। थैंक यू, थैंक यू वेरी मच सर। धन्यवाद मनीष जी। Any other question? Directly, मनीष जी, मैं, मेरा वीडियो म्यूट किया गया है। मैं प्रदीप शिंदे, सातारा से प्रदीप शिंदे बोल रहा हूँ। हेलो, बोलिए सर। जैसे कि आपने बुद्धिज्म का प्रभाव सूफी संप्रदाय पर है ऐसा कहा है, वैसे जैनिज्म का भी कई प्रभाव यह दिखाई देता है। यानी कि भारत में जितने कुल मिलाकर संप्रदाय है उस संप्रदायों का सूफी, भारतीय सूफी संप्रदाय में प्रभाव दिखाई देता है क्या? हेलो, मैं आई कन्वे दिस क्वेश्चन टू प्रोफेसर वैद्य। सो ही इज आस्किंग दैट वेदर देयर इज इंपैक्ट ऑफ जैनिज्म ऑन सूफीज्म। See, by the 9th century, the Buddhism and Jainism was on the decline in India. When Islam started coming in to the Indian subcontinent, both Buddhism and Jainism was on the fringe. What was ascendant in Indian subcontinent when the time when Islam came in was Bhakti. The Bhakti movement was started in the south and was moving up north. So the Bhakti, and then it moved on to North India. France was dominant. And also philosophical Hindus in the form of Advaita Vedanta gaining strength in India. So when you're talking about the influence that Islam would have met in India, as it was coming into India, would have been these predominant traditions. It was on the fringes that you have Buddhism and Jainism is very much on the decline during this time, when around the 9th, 10th, 11th, 12th centuries, when Islam was coming into the Indian subcontinent, especially after the 12th century. Vedantic philosophy in the form of, it absorbed a lot of the Buddhist and Jaina philosophy in its fold anyway. So that's my hunch on this. Thank you, sir. Thank you. Any other question? बिफोर दैट आई जस्ट मेक अ रिक्वेस्ट। देखिए, आपके जो पेपर पढ़े गए, दो पेपर पढ़े गए, आपके जो चेयरमैन है ही इज द एक्सपर्ट ऑफ तमिल लिटरेचर एंड शैविज्म, तो आप जब क्वेश्चन पूछें तो या तो आप उस पेपर पे कॉन्सेंट्रेट करें जिसपे पूछा गया है, तो इस तरह तो फिर कोई लिमिट ही नहीं रहेगी कि हम किस तरह के सब्जेक्ट्स पे बात करें और चेयरमैन से हम लोग किस तरह की एक्सपेक्टेशन करते हैं कि उनका एक्सपर्टाइज का एरिया कितना बड़ा हो, है ना। तो बस पेपर पे कॉन्सेंट्रेट होके क्वेश्चन पूछे, उसके बाहर नहीं। रानी मैम, दूसरे सेशन के चेयरपर्सन आ गए हैं, कोऑर्डिनेटर आ गए हैं, तो आप चाहे तो Thank you very much, sir. Thank you. Pleasure.
थैंक यू रानी मैम, थैंक यू रवि वैती सर. हम लोग नेक्स्ट सेशन शुरू कर रहे हैं. अगला सेशन हमारे महाविद्यालय. हेलो मनीष, हाँ निम्बालकर मैम जुड़ गई. हाँ मैम, हाँ मैम, यस मैम, यस यस मैम. आवाज नहीं रहे, आवाज. हेलो मनीर, तो मनीर चालीस था. यस मैम, आपकी आवाज आ रही है. आराम आराम से बोलिए, बी कंफर्टेबल. रत्ना मैडम तुमचा आवाज येतोय. हॅलो मनीष, मनीर आपकी आवाज आ रही है मैम, आप बोलिए. गुड मॉर्निंग वन ऑल. यू आर गेटिंग माय वॉइस? नो, यू आर गेटिंग माय वॉइस? यस मैडम, प्लीज कंटिन्यू, प्लीज कंटिन्यू. गुड मॉर्निंग वन एंड ऑल. आई डॉक्टर वेदी निंबाळकर. आई डॉक्टर आर निंबाळकर वेलकम यू ऑल इन दिस फोर्थ सेशन ऑफ टू डे इंटरनल वेबिनार ऑन कल्चर ऑफ टूरिज्म एंड कवाली इन इंडियन सबकॉन्टिनेंट. Faculty in Department of Hindi at Birla College and presently working as a visiting professor in Tokyo University of Foreign Studies, Japan. The three speakers are going to present their paper in this session. The first one, Dr. Vibha Thakur, Assistant Professor, Kalindi College, New Delhi. The second, Dr. Satyavati Dubey, HOD of the Wilson College, Mumbai. And the third is Professor Ram Shankar, Associate Professor, Department of Music, BHU. Now, with the permission of the address, the speaker, Dr. Vibha Thakur, to print the research paper within 10 minutes. Ma'am, मुझे लग रहा है विभा ठाकुर मैम शायद नहीं जुड़ी हैं. डॉक्टर सत्यविधि चौबे मैम हमारे बीच हैं विल्सन कॉलेज से. मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो अपना अपना पेपर प्रेजेंट करें. The second one presented, Dubey. No, Dr. Satyavati Chaubey, ma'am, from Wilson College. Manish. Haan, ma'am. Pranam Manish, meri awaaz aa rahi hai. Haan, ma'am, continue. Meri awaaz sunai de rahi hai? Haan ji, ma'am, bilkul sunai de rahi hai, aap shuru karein. Aap sabhi ko mera saadar pranam. Mere prapatra ka vishay hai, Bharatiya Upmahadweep mein Sufi Mat. भारतीय उपमहाद्वीप में सूफी मत पर विस्तार से चर्चा करने के पूर्व सूफी शब्द पर विचार करना आवश्यक है. हालांकि इस संबंध में विभिन्न विद्वानों में मतैक्यता नहीं होने के बावजूद यह स्वीकार किया गया है कि सूफी शब्द सफा से उत्पन्न सूफी का तात्पर्य ऊनी वस्त्र पहनने वाले व्यक्ति, शुद्धता, पवित्रता और ज्ञान से है. सूफी शब्द का आविर्भाव इस्लाम से हुआ है. पैगंबर मोहम्मद द्वारा स्थापित इस्लाम धर्म के सुन्नी संप्रदाय के प्रतिपादक अबू हामिद अल गजाली ने इस्लामिक कट्टरवाद का रहस्यवाद से सामंजस्य करवाया, जिसका उद्देश्य आध्यात्म के माध्यम से लौकिक जगत से अलौकिक जगत की ओर उन्मुख होना था. आत्मा से परमात्मा, एक मिनट. आत्मा से परमात्मा के मिलन के सिद्धांत पर आधारित था. ऐसा माना जाता है कि ईसा की 9वीं शताब्दी में सूफी मत का विकास हुआ और कालांतर में इस पर विश्व के अनेक धर्मों मसलन हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, यूनानी और ईसाई आदि के सिद्धांतों के प्रभाव के कारण इसे समन्वयवादी, रहस्यवादी और उदारवादी दर्शन की संज्ञा से विभूषित किया गया. सूफी संतों का उद्देश्य
इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना था। फलतः सूफीवाद एक ऐसे आध्यात्मिक आंदोलन के रूप में उभरा जिसमें इस्लामिक रूढ़िवाद और धार्मिक कट्टरता का घोर विरोध हुआ। इन सूफी संतों का धार्मिक दृष्टिकोण इतना व्यापक, उदार और स्वतंत्र था कि इनको सुनने वाले इनसे प्रभावित हो जाते थे और वे इस्लाम धर्म अपना लेते थे। सूफी संतों ने इसके सिद्धांतों को व्यापक विस्तृत बनाने के लिए अपने द्वारा स्थापित मानक शब्दों, आदर्शों, आचरण, नैतिक विकास और आध्यात्मिक उन्नति पर बल दिया। मनुष्यता की सेवा शुश्रूषा करते हुए अंधविश्वासी रूढ़िगत परंपराओं का खंडन किया। सूफी संतों ने सूफी मत को कभी अपने जीविकोपार्जन का साधन या माध्यम नहीं बनाया। तमाम भौतिक सुख साधनों की उपेक्षा करते हुए जीवनोपयोगी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु कर्मरत रहते हुए ईश्वर को आत्मसमर्पण करके एकेश्वर में समाहित हो जाने, एकाकार हो जाने को विशेष बल। अपने अहम को त्याग कर मन को शुद्ध पवित्र करके निर्विकार निर्विकल्प ईश्वर का सानिध्य पाने, उनसे तादात्म्य स्थापित करने का उपदेश दिया। आगे चलकर सूफी मत विभिन्न संप्रदायों में विभक्त हो गया। भारतीय महाद्वीप में सूफी मत का आगमन 11वीं 12वीं शताब्दी में अफगानिस्तान के मार्ग से होते हुए अरब यात्रियों के साथ हुआ। सूफी विचारकों, प्रचारकों, प्रसारकों ने लाहौर को अपना केंद्र स्थल बनाया। वहां से भारत के विभिन्न भागों में जाकर सूफियाना अंदाज में इस्लाम को प्रचारित किया। 13वीं 14वीं शताब्दी के आसपास तक यह जम्मू कश्मीर से लेकर दक्षिण भारत तक अपना प्रभुत्व जमा चुका था। सूफी मत से प्रभावित लोग इसके विभिन्न संप्रदायों मसलन चिश्ती, सुहरावर्दी, फिरदासी, कादरी, शतारी, नक्शबंदी आदि संप्रदायों में बटे हुए थे। हर एक संप्रदाय के संस्थापक, उनके सिद्धांत, उनके आदर्श भिन्न भिन्न थे। उनके अनुयायी संप्रदाय के बताए नियमों, मानदंडों, आदर्शों के अनुगामी थे। ये संप्रदाय मूलतः दो वर्गों में विभक्त थे। पहला था बाशरा, जिसके अनुयायी इस्लामी सिद्धांतों को ही अपना आदर्श मानते थे, और दूसरा था बेशरा, जो इस्लामी सिद्धांतों में ही बंधे न रहकर अन्य धर्मों के प्रति भी उन्मुक्त और उदार थे। ये धार्मिक एकता और सांस्कृतिक मेल मिलाप के हिमायती थे। भारत में सर्वप्रथम ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने चिश्ती सिलसिला यानी कि संप्रदाय की स्थापना की और अजमेर को केंद्रभूमि बनाकर सूफीवाद को लोकप्रिय बनाया। आध्यात्मिकता से समृद्ध इस संप्रदाय के अन्य प्रमुख सूफी संतों में ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, ख्वाजा करीदुद्दीन, मसूदे गंजे शिकार, शेख निजामुद्दीन औलिया, शेख नसीरुद्दीन चिरागे दिल्ली, शेख अब्दुल हक, हजरत अशरफ जहांगीर, हजरत गेसु दराज और अमीर खुशरो ने इस संप्रदाय को पूरे भारत में और अधिक समृद्धि प्रसिद्धि प्रदान की। भारत में चिश्ती संप्रदाय अन्य सूफी संप्रदायों की अपेक्षा अधिक लोकप्रिय हुआ। चिश्ती सूफी संतों को भारत की समझ थी। वे यहाँ की राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक परिस्थितियों के गहन अध्येता थे। इसीलिए इन्होंने सदैव शासक वर्ग से अलग रहकर भारत के वंचित, उपेक्षित, तिरस्कृत, गरीब, दरिद्र, असहाय जनसाधारण को गले लगाया। इन्होंने भारतीय शासकों द्वारा सम्मानित पद प्रलोभन पारितोष को त्याग कर स्वेच्छा से सादा जीवन उच्च विचार को अपनाया। भौतिक सुख साधन संपन्न एवं आडंबर पूर्ण जीवन को त्याग कर अत्यंत सीमित साधनों के साथ अपनी झोपड़ी में रहते हुए दीन दुखियों का कल्याण किया। इन्होंने अपनी सबको जनभाषा में बहुत व्यवहारिक ढंग से बिना किसी भेदभाव के गृहस्थ जीवन यापन करते हुए संस्कृत ईश्वर की साधना का मार्ग बताया। इस क्रम में जो संगीत इस्लाम में वर्जित था उसको ही अपना अहम साधन बनाया और प्रमुख रूप से उसका अनुसरण और उन्मुक्त रूप से उसका अनुसरण करते हुए सांगीतिक नृत्य कार्यक्रम करते हुए चिश्ती संप्रदाय के मतों को भारत के कोने कोने में प्रचार किया। परिणामतः अनगिनत लोग इस संप्रदाय का अनुगमन करने लगे और इस्लाम धर्म के अनुयायी बन गए। चिश्ती संप्रदाय से विपरीत धारा रखने वाले सुहरावर्दी संप्रदाय के जन्म सहाबुद्दीन सुहरावर्दी थे। भारत में इनकी स्थापना शेख बहाउद्दीन जकारिया ने की थी। इन्होंने अपने शिष्यों के माध्यम से भारत के सिंध प्रांत, मुल्तान आदि में अपने पंथ की विचारधारा को प्रचारित प्रसारित किया।
खानकाहों की स्थापना की। शासक वर्ग से घनिष्ठ संबंध होने के कारण सोहरावर्दी संप्रदाय के संतों का जीवन राजसी ठाठमार से संपन्न था। इनकी आलिशान खानकाहों में सारी धार्मिक गतिविधियां होती थी। मैं बोलूं, बोलिए मैडम। ओके, फिरदासी संप्रदाय सुहरावर्दी संप्रदाय से ही निकली एक धारा थी। बगदाद के शेख अब्दुल जिलानी ने कादरी संप्रदाय की स्थापना की थी। भारत में यह संप्रदाय शाह नियाम किला, मखदूम मोहम्मद जिलानी और सैयद बंदगी मोहम्मद द्वारा सिंध प्रांत से होते हुए पंजाब, कश्मीर, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल आदि तक विस्तृत हुआ। यद्यपि संप्रदाय के संत इस्लाम के सिद्धांतों को शब्दता से पालन करते हुए संगीत का विरोध करते थे, तथापि इसने भी असंख्य धर्मावलंबियों को अपनी ओर आकृष्ट किया। नक्शबंदी संप्रदाय के प्रवर्तक तुर्किस्तान के ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद थे। भारत में यह मोहम्मद शाकी गिल्लाह बैरन के माध्यम से आया। इस संप्रदाय के संतों ने भी धार्मिक कट्टरता और आडंबरों का घोर विरोध किया। अपने बौद्धिक दृष्टिकोण के कारण यह संप्रदाय लोगों पर अपनी अमिट छाप न छोड़ सका, उन्हें आकृष्ट न कर सका। इसके अतिरिक्त रशानिया, महदवी, ऋषि, कंदरिया और सतारी जैसे अन्य संप्रदाय बनते गए, जिन्होंने अपने अपने सिद्धांतों के अनुरूप भारतीय उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों में जाकर इस्लाम धर्म का प्रसार किया, लोगों को अपनी तरफ खींचा। सूफी संतों का उद्देश्य धीरे धीरे भक्ति आंदोलन की तरह ही सूफी आंदोलन बन चुका था। इस आंदोलन की धारा में बहते हुए इस महाद्वीप के असंख्य धर्मावलंबी, विशेषता हिंदू धर्म, सूफीवाद के ऐसे लोक में विचरण करने लगा जहां उन्हें वर्गगत, जातिगत भेदभाव, छुआछूत, धार्मिक ढोंग ढकोसले, पाखंड, धार्मिक कर्म कांडों में व्याप्त विसंगतियों, विकृतियों, विद्रूपताओं और विडंबनाओं से मुक्ति मिली। ईश्वर तक पहुंचने का सुगम मार्ग मिला, जिसमें ईश्वर से मिलने के लिए ज्ञान के बजाय शुद्ध हृदय से उनसे प्रेम करने का मूल मंत्र मिला। ईश्वर सृष्टि के कण कण में व्याप्त है। मनुष्य की योनि सबसे उत्तम योनि है। पाकर आह की इबादत करने के लिए पांच वक्त का नमाज अदा करना, कुरान शरीफ का पाठ, अल्लाह को ध्यान पूर्वक नृत्य, आयतों को संगीतात्मक बनाकर उन झूमना, उनमें डूबना, उनके ध्यान करना, समाधिस्थ होना, आत्मनिग्रह करना, गुरु स्मरण करना, पीर औलिया के मजारों की पूजा करना, शहद नहीं खाना आदि प्रक्रियाओं को आवश्यक माना। हालांकि इन प्रक्रियाओं में से क्रियाओं को भारतीय भूमि पर जन्मे धर्म मसलन हिंदू धर्म, जैन धर्म, बौद्ध धर्म से आत्मसात किया गया था। सूफीवाद पर हिंदू धर्म के वेदांत दर्शन, पतंजलि के योग सूत्र के सिद्धांत, योग मुद्राओं और प्राणायाम का भी प्रभाव पड़ा। अनेक सूफी संतों ने अपनी कृतियों में राधा, कृष्ण, गोपियां, ग्वाल, बाल, ब्रज, मथुरा, गोकुल, यमुना, बंसी आदि रूपों के माध्यम से सूफीवाद को जन भाषा में जन जन तक पहुंचाया। इन सूफी संतों ने लोक कथाओं में प्रचलित लौकिक प्रेम के माध्यम से अलौकिक प्रेम की अभिव्यक्ति की। इन कथाओं का नायक मनुष्य की आत्मा और नायिका परमात्मा, इन्हें प्रेमी प्रेमिका स्वीकारा गया। जिस प्रकार प्रेमी प्रेमिका के मिलन में कठिनतम बाधाएं आती हैं, ठीक वैसे ही आत्मा परमात्मा के मिलन के मार्ग में अनेक अनेक मुश्किलें आती हैं, जिन्हें पार करने का मार्ग गुरु बताता है। इस तरह से हिंदू और इस्लाम दोनों धर्मों के प्रसंगों से संबंधित अनेक साहित्यिक धाराएं प्रेमकांडों में प्रवाहित हुई, जिन्हें मुल्ला दाऊद कृत आयन, शेख कुतुबुद्दीन कुतुबन कृत मृगावती, मलिक मोहम्मद जायसी कृत पद्मावत, मंजन कृत मधुमालती, उस्मान कृत चित्रावली, काशिम शाह की हंस जवाब। भारत में सूफी मत का प्रचार प्रसार जितना हुआ उतना अन्यत्र कहीं नहीं हुआ। भारत में जन्मे सूफी संतों में शेख निजामुद्दीन औलिया, अमीर खुसरो, मलिक मोहम्मद जायसी हिंदू मुस्लिम एकता की पैरवी करते हुए ईश्वर की भक्ति रस में डूबे रहने पर बल देते थे।
जैसे कि ये पंक्तियां इस तथ्य को पुष्टि प्रदान करती हैं, माँ तू के रकत पिता के बिंदु अपने दुबो दुरक और हिंदू। एक अन्य पंक्ति इनमें की आध्यात्मिक चेतना देखी जा सकती है, जब लगी बिरह न होई तन किए न उपजई प्रेम, तब लगी हाथ न आव तब करम धर्म सतनेम। अमीर खुसरो की इन पंक्तियों से छाप तिलक सब चीनी रे वो से नैना मिलाई के आप सभी वाकिफ हैं। अंत में इस तरह इन सूफी संतों ने भारत के विभिन्न ऋषि मुनियों के परंपरा के समान ही मानवता से अगाध प्रेम किया, एकता का मूल मंत्र देते हुए मानवता और ईश्वर के बीच के अंतर संबंधों को आलोकित किया। हम सब जानते हैं कि भारत में समग्र हिंदू धर्म द्वैतवाद और अद्वैतवाद के सिद्धांतों पर आधारित है। हिंदुओं के अनुसार अद्वैतवाद और इस्लाम के अनुसार एकेश्वरवाद दोनों ही एको ब्रह्म द्वितीय नास्ति पर आधारित है। इस परम ब्रह्म को अपना बनाने के लिए हिंदू साधु संतों समेत सूफी संतों का भी यही उपदेश था, सादगी व पवित्रता से भौतिक इच्छाओं का दमन करना, अपनी भावनाओं को अपने वश में रखते हुए जीवन यापन करना, अपने अहम को त्याग कर परमार्थ में जीवन समर्पित करना, मुक्ति प्राप्ति के लिए ईश्वर से प्रेम करना, सर्वधर्म समभाव पर बल देना, सबके प्रति समता और भाईचारे का भाव रखना, निम्न वर्गों के प्रति अत्यधिक सचेष्ट एवं सक्रिय बने रहना, दीन दुखी दरिद्र नारायण सहायता करना, आत्मा का परमात्मा से मिलने के लिए व्याकुल रहना, स्वार्थ परता धन लोलुपता पद लिप्सा आदि विकृतियों का परित्याग कर अपने आचार विचार व्यवहार की शुद्धता पर बल देना आदि आदि। इसके साथ साथ सूफी संतों ने इस्लामिक कट्टरता का विरोध करते हुए भारत में हिंदू मुस्लिम दोनों धर्मों में दोनों धर्मों को प्रेम आत्मीयता आध्यात्मिकता सौहार्द और सहिष्णुता की भावना को मुखरित किया। हिंदू मुस्लिम एकता बनाए रखने के लिए सूफी संगीत को मुख्य माध्यम बनाकर जनसाधारण को अपनी तरफ आकृष्ट किया। समाज के हर वर्ग हर व्यक्ति धनी गरीब ऊंच नीच शहरी ग्रामीण मालिक गुलाम राजा रंक सैनिक योद्धा सबको अपना बना लिया। आज के वैश्वीकरण उदारीकरण बाजारीकरण और विशेष तौर पर आतंकवाद के दौर में जब पूरे विश्व में धार्मिक कट्टरता असहिष्णुता चरम उत्कर्ष पर है, ऐसे में सूफी मत की प्रासंगिकता और अधिक बढ़ जाती है। यही मेरा प्रपत्र समाप्त होता है। आयोजकों को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामना इतनी बढ़िया वेबिनार प्रोग्राम को करने के लिए। इसके साथ ही यहाँ हमारे डॉक्टर सतीश पांडे सर उपस्थित हैं, उनको भी मैं कोटि शुभ प्रणाम करती हूँ। मनीष आपको बहुत बहुत आभार कि आपने मुझे ये अवसर प्रदान किया। और एक थोड़ा सा चेंज करना चाहती हूँ, मेरा नाम सत्यवती दुबे नहीं है, सत्यवती चौबे है। आप सभी का बहुत बहुत आभार। मेरा प्रपत्र यहीं समाप्त। धन्यवाद मैडम। बाय रिक्स्ट डॉक्टर विभा ठाकुर मैडम टू प्रेजेंट द पेपर। आर यू रेडी टू प्रेजेंट योर पेपर मैडम? जी जी मैम। विभा मैम आर यू प्रेजेंट? जी मैम। जी मैम आर यू रेडी टू प्रेजेंट योर पेपर? जी मैम मैं प्रेजेंट करना चाहती हूँ। आप प्लीज। सभी को मेरा सादर नमस्कार। आप प्रेजेंट कीजिए आपका पेपर। जी मैम मेरी आवाज आ रही है मैम? आप शुरू करें मैम, शुरू करें शुरू करें। जी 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 धन्यवाद। सभी बीच में कट, बीच में कट ये। सादर नमस्कार, विशेषकर मनीष जी आपका बहुत बहुत आभार कि आपने मुझे अवसर दिया। मेरे पत्र का शोध शीर्षक है सूफी साहित्य में स्त्री छवि। मैं बिना किसी भूमिका के सीधा अपने विषय पे आती हूँ। स्त्री को लेकर मध्यकालीन भक्ति साहित्य में भारी द्वंद रहा है। भक्त कवियों ने स्त्री को स्त्री के सतीत्व की महिमा का बखान तो किया, किंतु सामान्य जाति को महाया महाठगनी हम जानी कहकर उनसे दूरी बनाने की बात की। नारी के प्रति तुलसी के विचार भी विरोधाभास से ग्रसित दिखाई देते हैं, क्योंकि एक तरफ वो कहते हैं पराधीन सपनहु सुखनाई और अगले ही पल ताड़ना का अधिकारी बना देते हैं।
यानी हम कह सकते हैं कि इस युग में नारी के जो विचार थे वो पितृ सत्तात्मक समाज के पोषक रहे हैं। सूफी कभी भी इस द्वंद से मुक्त दिखाई नहीं देते, कारण उनकी अपनी सीमाएं हैं। वैसे भी कवि अपने युग से बंधे होते हैं और कहा जाता है साहित्य अपने युग का प्रतिबिंब है। सूफी साहित्य की खास बात यह है कि इन्होंने अपने साहित्य में स्त्री को सर्वोच्च स्थान दिया और स्त्री सहानुभूति के साथ समानुभूति के चित्रण अपने काव्य में किए। खुसरो और जायसी की रचनाओं के पर इसको हम ईश्वर का रूप है और उसको पाने का अर्थ है ईश्वर को पाना। ऊपरी तौर पर यह स्त्री को समान देने जैसा दिखाई देता है। इस प्रतीकार्थ में एक विरोधाभास है। पद्मा ईश्वर के रूप में चित्रित की गई है और नागमती माया के रूप में। पर स्त्री के सौंदर्य पर मुग्ध रत्न से पद्मावती को छोड़कर नागमती को छोड़कर पद्मावती को पाने के लिए निकल पड़ता है और सारी बाधाओं को पार कर पद्मावती से विवाह कर अपने घर लौट आता है। यह नागमती पति है अपने पति को दूसरी स्त्री के साथ देखकर दुखी होती है और यह प्रतिक्रिया किसी भी सामान्य स्त्री के लिए स्वाभाविक है। सिर्फ इतना ही नहीं, पति रत्नसेन जब दोनों पत्नियों को धूप छांव की तरह प्रेम के साथ रहने की सीख देता है तो यहाँ हम मध्यकालीन स्त्री की बेबसी को साफ साफ समझ सकते हैं कि पति कैसा भी हो उसके खिलाफ नहीं जाना। सूफी द्वारा स्त्री को परमात्मा मानकर उसको पाने के संघर्ष के पीछे पुरुष वर्चस्व को स्थापित करने की मंशा हम और भी कई उदाहरणों से समझ सकते हैं। इसी के समकालीन कृष्ण भक्तों का हम उदाहरण लेते हैं। उन्होंने स्त्री को प्रेम करने की स्वतंत्रता दी लेकिन भक्ति की आड़ में। कृष्ण की बांसुरी बजते ही गोपियां सब कुछ छोड़कर कृष्ण के पास चली आती हैं। प्रेम की अतिशयता के कारण इन गोपियों का महत्व उस समय और बढ़ जाता है जब ये अपने ज्ञान को तर्क से पछाड़ देती है। लेकिन यही सोचने की बात है, क्या मध्यकालीन सामंती समाज में स्त्रियों को प्रेम करने की आजादी थी? वो उत्तर होगा आजादी थी, लेकिन अपने समर्पण और अनन्यता की शर्त पर। मीरा इसका सशक्त उदाहरण हो सकती है। तो कहीं ना कहीं सूफी कवियों ने भी इसी तर्ज पर सतीत्व और प्रेम की एक निष्कर्ष शर्त के साथ स्त्री को अपने काव्य में परमात्मा का दर्जा दिया। आत्मा और परमात्मा के प्रतीकात्मक से एक और उदाहरण देना चाहती हूँ। सगुण भक्ति में परमात्मा यानी पुरुष और आत्मा यानी स्त्री, सगुण की बात कर रही हूँ। सगुण भक्ति में हम परमात्मा वो एक मेरे को टेंशन এই আওয়াজটা লাগাতো, এরা বুঝতে পারে তার মানে এখানে তো এটা আগে অন হয়ে যাক। এটা কেন আমারটা এমনি দেখাচ্ছে কেন? मैडम छोड़कर सबको अनम्यूट कर दिया। कर दिया मैम। विभा मैम आप कंटिन्यू करें। मैंने वापस रिपीट कर रही हूँ कि हम बचपन से ही स्त्री को स्त्रियोचित व्यवहार के लिए तैयार करते हैं और उसको यही नहीं रहना दिनचारी जो जायसी भी अपनी
पद्मावत में लिखते हैं कि पुरुष स्त्री अपने हक की मांग कर सकती है, इसलिए बार बार स्त्री को पराया कहकर उसकी पराधीनता का बोध कराया जाता है। पिता के घर से ही परायपन का दंश झेलती बेटियां यही सवाल करती हैं, काहे को ब्याही विदेश, लखी बाबुल मोरा, काहे को ब्याही विदेश, भैया को दिया बाबुल दो महले, हमको दिया परदेश। ये खुसरो कहते हैं। वास्तव में स्त्री हर जगह परतंत्र है, उसके दासत्व के कई स्तर है। पितृसत्ता के दबाव में कभी उसे भाई के लिए समझौता करना पड़ता है तो कभी पति के सम्मान के लिए चुप रहना पड़ता है। जीवन भर तमाम नैतिकताओं को झेलती स्त्री अकेले पड़ती जाती है, क्योंकि वह तो खूटे की गैया है, जित हाके जाएगी तित चली जाएगी। ये खुसरो कहते हैं। उसका अपना स्वतंत्र अस्तित्व नहीं, उसका जीवन पिता पति और बेटी की अधीनता के लिए अभिशप्त है। प्रेम का मूल श्रृंगारस है और श्रृंगारस की अभिव्यंजना के लिए स्त्री जैसा सशक्त माध्यम कोई हो ही नहीं सकता। सूफी कवियों ने स्त्री और पुरुष के मिलन को देहिक मिलन के स्थान पर आत्मिक मिलन का दर्जा दिया। और खुसरो कहते हैं इसको, रैन खुसरो रैन सुहाग की जागी पी के संग, तन मेरा मन पियो को दो भय एक रंग। क्या इस आत्मिक मिलन को हम स्त्री के संदर्भ में स्वीकार कर सकते थे उस युग में या आज के युग में, एक ये भी प्रश्न है। सूफियों ने प्रेम की प्रगाढ़ता को दिखाने के लिए वियोग श्रृंगार का वर्णन किया और इसको आवश्यक माना। वियोग की अवस्था को पार करके ही प्रेमी प्रेम की अनन्यता को सिद्ध करता है। सूफी काव्य में प्रेम की प्रगाढ़ता और सच्चाई पर पुरुष खरा उतरता है, लेकिन प्रेम के परिणाम स्वरूप होने वाली पीड़ा जब स्त्री के हिस्से आती है तब उसको अपनी पवित्रता और एक निष्ठता को सिद्ध करना पड़ता है। इसको हम पद्मावती के प्रसंग के माध्यम से समझ सकते हैं कि वहां पर अपने प्रेम को अपनी एक निष्ठा को दिखाने के लिए उसे सती होना पड़ता है, क्योंकि मध्यकालीन समाज में ये कल्पना ही नहीं की गई कि स्त्री का जीवन पुरुषों के बिना भी हो सकता है। और इस प्रसंग से मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं सूफी कवि भी सती प्रथा जैसे अमानवीय प्रथा का मौन समर्थन उस समय कर रहे थे, तभी उन्होंने इस प्रसंग को बड़े ही भव्यता के साथ अपने साहित्य में चित्रित किया। सूफियों ने अपने साहित्य में पतिव्रता की खूब प्रशंसा की है, लेकिन पुरुष द्वारा पत्नी की उपेक्षा कर पर स्त्री प्रेम का समर्थन से ऐसा लगता है कि उनके नजरिए में पुरुष स्वच्छंद है और स्त्री गुलाम, क्योंकि पुरुष तो स्वतंत्र है अपने संबंधों के लिए, उसको स्त्री की सहमति का मोहताज नहीं होना पड़ता, लेकिन स्त्री स्वतंत्र नहीं क्योंकि उसके पास चयन का अधिकार नहीं और उसको समझौता करना पड़ता है। इसमें एक उदाहरण है पद्मावती में, जब नागसेन विवाह करके लौटता है और नागमती को देखकर मुस्काता है, उस समय नागमती कहती है, हसे ही तू मोसो किए और सो नहीं, तो ही मुख चमके बिजुरी, मोही मुख बर से मैं हूं। यानी वो कहती है, आप मुझे देखकर जो मुस्कुरा रहे हैं जबकि मेरे आंखों से मेघ बरस रहा है और आप इसको देखकर मुस्कुरा रहे हैं तो मैं इसको क्या समझूं। कहने का अभिप्राय ये कि उस युग में उल्हाना तंज मान या कोई भी स्त्री उल्हाना तंज और मान के अतिरिक्त और क्या कर सकती है। जायसिनी रानी नागमती के वियोग वर्णन किया, कहीं ना कहीं उस पत्नी की पीड़ा का वर्णन किया है जो अपने पतियों के द्वारा उपेक्षित कर दी जाती है। और इस प्रसंग के द्वारा उन्होंने वियोग को बहुत महान दिखाकर वियोग चित्रण के द्वारा स्त्री के सतीत्व का महिमा मंडन कर कहीं ना कहीं ये समझाने की कोशिश की है कि स्त्री सतीत्व के साथ ही स्वीकार की जाएंगी और मुंह पर ताला लगाकर ही स्वीकार की जाएंगी। इसके साथ ही ये भी कहना चाहती हूँ कि उस युग की मानसिकता में ही नहीं था कि स्त्री का अनुरोध पुरुष के बिना भी हो सकता है, इसलिए पितृसत्ता के फ्रेम से जो भी स्त्री बाहर थी उसको ताड़ना का अधिकारी मान लिया जाता था। समाज में वही स्त्री नैतिक रूप से उच्च मानी गई उस समय जो पति के अधीन रही। स्त्री को एक पुरुष की होकर रहना सिखाया गया,
किंतु पुरुष अपने संबंधों के लिए स्वतंत्र था। रत्नसेन अपनी विवाहित स्त्री को त्याग कर ईश्वर का रूप पद्मावती को पाना चाहता है। पुरुष या नायक भेद में स्वकीय जैसी कोई अवधारणा ही नहीं मिलती, मतलब एक निष्ठा का कोई मानदंड पुरुष के लिए नहीं था, बल्कि उसके जीवन में दूसरी स्त्री को मार्ग दिखाने वाला गुरु के समान माना गया। उनके अनुसार जिस स्त्री में ईश्वर की झलक दिखाई दे उसे पाने के लिए संसार के तमाम बंधनों से मुक्त होना पड़ता है। इनके काव्य में दो प्रकार की स्त्रियां हैं, एक जो पत्नी है जिसे माया का रूप कहा गया, दूसरी स्त्री जो परमात्मा का रूप है और उसको पाने के लिए पुरुष संघर्षरत रहता है। सूफी कवियों ने समाज सूक्ति के माध्यम से अपनी बात कही, किंतु इसके अलौकिक अर्थ को छोड़कर लौकिक अर्थ की बात की जाए तो यही समझा जा सकता है कि पुरुष चंचल चित्त के कारण नित नवीन का खोजी बनकर स्त्री सौंदर्य के आगे नतमस्तक है। मध्यकालीन भारतीय समाज में पुरुष के लिए बहुविवाह की अनुमति थी, इसलिए सूफी काव्य के नायक भी प्राय एक से अधिक विवाह करते हैं, जबकि नायिकाएं भारतीय परंपरा के अनुसार पतिव्रत्य का पालन करते हुए अंत में सती हो जाती है। बहु प्रथा के कारण उपेक्षा का दंश झेलती हुई स्त्री उसी पुरुष के साथ अपनी निष्ठा अभिव्यक्त करने को बाध्य थी जो उसके साथ दूसरी विवाह के बाद भी रहने को तैयार था। नागमती की असीम वेदना उन हजारों हजार भारतीय स्त्रियों की वेदना है जो पुरुष के अनैतिक संबंधों के कारण उपेक्षा का शिकार बनती है। पुरुष प्रधान समाज में स्त्री अंतहीन प्रतीक्षा के अलावा कुछ कर भी नहीं सकती। समाज में यत्र तत्र ऐसी स्त्रियां मिल जाती है जो अनंत प्रतीक्षा करते हुए अपना जीवन गुजार देते हैं। यहाँ पे खुसरो का एक गीत है जिसको कोट करना चाहती हूँ, जो उस समय स्त्रियां के जो भाव है खुसरो ने बहुत सुंदर से अपने इस गीत में इसको पिरोया है। कहती है, जो मैं जानती बिसरत है सैया, यानी जो मुझे भूल कर कहीं और चले गए, जो मैं जानती बिसरत है सैया, घूंटा में आग लगा देती, मैं लाज के बंधन तोड़ सकी, पिया प्यार को अपने मान लेती, इन चूरियों की लाज पिया रखना, ये तो पहल नहीं अब उतरत ना, मोरा भाग सुहाग तुम्ही में है, मैं तो तुम पर जुबना लुटा बैठी, मोरे हार सिंगार की रात गई, पियो संग उमंग की बात गई। और लास्ट में कहती है, जो मैं जानती बिसरत है सैया, घूंटा में आग लगा देती। यानी स्त्री हृदय की भावुकता और कोमलता का चित्रण करके भले ही सूफी कवियों ने खूब वाहवाही लूटी हो, लेकिन स्त्री की जो यथार्थ वेदना है वो हमें मीरा के साहित्य में पढ़कर समझ में आएगी कि उसके लिए प्रेम का अभिप्राय। विभा मैम सॉरी डिस्टर्ब कर रहा हूँ, थोड़ा कंक्लूड करें तो बेहतर होगा, दो स्पीकर और हमारे जुड़ चुके हैं, आपसे रिक्वेस्ट। ठीक, तो इसलिए वहां पर वो कहती है कि जो मैं जानती ऐसा मीरा कहती है, तो मैं सबको प्रीत करने से मना कर देती और नगर ढिंडोरा पिटवा देती कि प्रीत ना कीजिए कोई। यानी सूफी कवियों के अनुसार प्रेम का अर्थ और एक स्त्री की प्रेम के जो अनुभव है दोनों में अंतर है, और इस अंतर को समझने के लिए हमें कहीं ना कहीं स्त्री की मानसिकता को भी समझना होगा। इस तरह से बहुत सारे चीजें हैं जिसके आधार पर हम सूफी कवियों में जो स्त्री की छवि है उसको समझ सकते हैं। मेरे हिसाब से अगर सूफी संतों के साथ स्त्री सूफी संत भी अगर होती या खोज ली गई होती, जिसमें मुझे एक नाम राविया का दिखाई दिया कि एकमात्र सूफी संत के नाम पर राविया दिखाई देती हैं, जो उस समय स्त्री स्वाधीनता की बात करती हैं और अविवाहित रहने का संकल्प लेती हैं और अपने स्त्री मुक्ति का स्वर अपने साहित्य के द्वारा अभिव्यक्त करते हैं। अगर मध्यकाल में इस तरह की और सूफी संत स्त्रियां सूफी संत खोज ली जाएंगी तो शायद हम जो स्त्री छवि को और अच्छे से समझ पाएंगे, मध्यकाल में स्त्री की क्या दशा थी, क्या स्थिति, इसको हम समझ पाएंगे। धन्यवाद मनीष जी अवसर देने के लिए और सभी आयोजकों का और प्रतिभागियों का कि उन्होंने मुझे धैर्य से सुना, इसके लिए बहुत बहुत हृदय से आभार। मनीष जी आप कंटिन्यू करें। शंकर प्रेजेंट अपर प्रोफेसर रामशर फ्रॉम वाराणसी
रामशंकर जी प्रेजेंट हैं। रामशंकर जी, शुरू करें। जी हेलो। हाँ सर, आप शुरू करें सर, स्वागत है सर। अच्छा अच्छा, एक मिनट। अरे बैक हो गया। हाँ हेलो सर। हाँ एक मिनट, वन मिनट। आपका पर प्रेसिडियस मैम शुरू करें। हेलो, आवाज आ रही है? हाँ सर, आप लाइव हैं, आवाज सबको आ रही है, आप शुरू करें जी। थैंक यू। आदरणीय प्राचार्य महोदय जी एवं मनीष जी, के एम अग्रवाल महाविद्यालय, हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं, इतने अच्छे विद्वानों को सुनने का मौका प्रदान किया। मैं इस सत्र में सूफी कवि जायसी के विषय में अल्प शब्दों में कुछ कहने का प्रयास करूंगा। सूफियों ने भारत की महान संस्कृत को समृद्ध बनाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। सूफियों ने अपने उद्देश्य और आचरण से भारत में एक ऐसे वातावरण का निर्माण किया जो व्यापक रूप से जातिगत एवं सांप्रदायिक तनाव से मुक्त था। मानवता की सेवा ही उनका उद्देश्य था। इसी प्रकार भारत की मिलीजुली संस्कृति को विकसित करने में एक महत्वपूर्ण अंशदान सूफी संत एवं सूफी कवियों का भी था, जिसका प्रभाव आज भी देखा जा सकता है। सूफी मत के पूरे ऐतिहासिक विकास को तीन भागों में विभक्त किया जाता है। आरंभ से लेकर 870 ईस्वी तक मान्य है। इस युग तक सूफी मत के सिद्धांतों का स्पष्टीकरण नहीं था। सूफी साधक एकांतवास, ईश्वर चिंतन में लीन और ध्यान जनित आनंद मिलन रहा करते थे। द्वितीय युग 870 ईस्वी से लेकर लगभग 1000 ईस्वी तक मान्य है। इस युग में इस मत में तर्क वितर्क की पद्धति का समावेश हुआ। इसी युग में यूनानी दर्शन का प्रभाव पड़ा। इसी युग में सूफी मत भारतीय वेदांत दर्शन एवं बौद्ध दर्शन के संपर्क में आया और उससे प्रभावित भी हुआ। इसी युग में सूफी मत को ख्यात मिली और उसकी रहस्यवादी प्रवृत्ति दर्शन से प्रभावित हुई। तृतीय युग की व्याप्ति सन 1000 ईस्वी से लेकर लगभग 15 वर्षों तक मानी जा सकती है। इस युग में सूफी सिद्धांतों के चयन, निर्धारण एवं संपादन का कार्य मुख्य रूप से हुआ। उसकी शाखाओं का विकास हुआ, उसके महत्व की स्थापना की गई। इसी युग में सूफी मत का व्यापक प्रचार हुआ। सूफी मत के विकास के तीनों युग अलग अलग दृष्टि से महत्वपूर्ण माने जा सकते हैं। प्रथम युग आचरण प्रधान था, द्वितीय युग में चिंतन की प्रवृत्ति विकसित हुई एवं तृतीय युग में विचारों का संकलन हुआ। सूफी मत का वास्तविक इतिहास उसके तृतीय युग से ही आरंभ होता है। सूफी मत को व्यवस्थित स्वरूप प्रदान कर उसके विभिन्न सिद्धांतों पर प्रकाश डालने वाले इस युग के ग्रंथकारों में कलावादी हुजवरी एवं गजाली के नाम विशेष रूप से उल्लेख हुए हैं। प्रेम के स्वरूप को अत्यधिक स्पष्ट करते हुए हुजवरी ने लिखा है कि ईश्वर के प्रति मानव का प्रेम वह गुण है जो केवल उन पवित्र व्यक्तियों में श्रद्धा और गरिमा के रूप में प्रकट होता है जिनकी ईश्वर में आस्था है। 13वीं शताब्दी सूफी मत का प्रचार काल है। वही समय है जब ईरान के प्रमुख सूफी काव्यकारों ने इसे अपनी लेखनी द्वारा हृदयग्राही बनाया, जिसका अनुकरण भारतीय सूफियों ने किया। सूफी मत की सबसे सफल अभिव्यक्ति सनाई काव्य में हुई। 15वीं शताब्दी के फारसी के श्रेष्ठ सूफी कवियों में जामी का अति महत्वपूर्ण स्थान। भारत में सूफी मत का प्रवेश ईसा की 12वीं शताब्दी में हुआ। इन संप्रदायों से प्रभावित प्रेम काव्य का परिचय चारण काल से ही मिलना प्रारंभ हो जाता है, जिस समय मुल्ला दाऊद ने चंदायन की रचना की थी। मंझन की मधुमालती में प्रेम को बहुत ही स्पष्ट रूप से विवेचन करने का प्रयत्न किया गया। सूफी संतों की श्रृंखला में एक महत्वपूर्ण नाम मलिक मोहम्मद जायसी का आता है। मलिक मोहम्मद जायसी का पद्मावत सूफी काव्य परंपरा में एक जगमगाता रत्न है। इसकी रचना मृगावती के 17 वर्ष बाद यह पूर्ण रचना है। इसमें काव्य सौंदर्य की अनुपम छटा है। उन्होंने अपने ग्रंथ पद्मावत महाकाव्य में सूफी काव्य के विशिष्ट नमूने प्रस्तुत किए हैं। पद्मावत अवधि भाषा का प्रमुख ग्रंथ है। इसने पद्मावत का नक्षिक वर्णन तथा नागमती का विरह वर्णन और रत्नसेन का जोगी खंड के अंतर्गत संसार से विरक्त होकर वैराग लेने का वर्णन किया है। मलिक मोहम्मद जायसी प्रेम मार्गी होने के कारण उनके महाकाव्य में प्रेम की पराकाष्ठा निर्गुण रूप में
दृष्टिगत होती है। यही लक्षण मलिक मोहम्मद जायसी को सूफी संतों की श्रेणी में प्रमुख स्थान प्रदान कराता है। प्रेम में रत्नसेन के वैराग्य का उदाहरण एक छोटा सा देखिए। तजा राज राजा भारजोगी औ किंगरी कर गहु वियोगी तन विसंभर मन बावर लटा अरुझा प्रेम परिसर जटा चंद्र वदन और चंदन देहा भस्म चढ़ाई तीन तहां केहा मेखल सिंध चक्र धनधारी जोग पाट रूप राक्षा आधारी कंथा पहिर दंड कर गहा सिद्ध होई कहां गोरख कहा मुद्रा श्रवण खंड जप माला कर उपदान क्रोध बखाला पावरी पाव दीन सिर छाता खप पर लीने भेष कर दाता सिद्ध होई पद्मावती जय कर हिये दिए। 30 वर्ष की अवस्था में उन्होंने आखिरी कलाम का प्रणयन आरंभ कर दिया। जयसी ने आखिरी कलाम की रचना 336 में किया। उन्होंने अपनी रचना पद्मावत में शेर शाह को शाह वक्त बताया है। शेर शाह दिल्ली के सुल्तान का शासन काल 947 हिजरी से आरंभ होता है। पद्मावत का रचना काल उन्होंने 927 हिजरी बताया है। अभी तक जायसी की 3 रचनाएं प्रकाश में आई, पद्मावत, आखिरी कलाम, अखराव। पद्मावत के बाद की रचना आखिरी कलाम में सृष्टि के अंत तक मोहम्मद साहब के महत्व का वर्णन है। अखरावट में ईश्वर, जीव, ब्रह्म, सृष्टि निर्माण, गुरु तथा धर्म, धर्माचार आदि की सैद्धांतिक विवेचना की गई। पद्मावत हिंदी साहित्य का अनमोल रत्न है। इसमें रत्नसेन और पद्मावती की अलौकिक प्रेम कहानी के द्वारा अलौकिक प्रेम की अभिव्यंजना की गई है, जहां दूसरे सूफी कवियों ने अपने प्रेमाख्यान में काल्पनिक कहानियां अपनाई, वहां जायसी ने पद्मावत में लोक प्रचलित कथा में ऐतिहासिकता का भी सुंदर समन्वय कर दिया है। इस ग्रंथ की एक खास विशेषता है कि इसमें प्रेम की साधना और सिद्ध दोनों अवस्थाओं का चित्रण किया गया है। सहिष्णुता, समन्वयता और संग्राहक बुद्धि का उदय इस युग की एक खास विशेषता है। इस ग्रंथ रत्न के द्वारा हिंदू मुस्लिम दोनों के अजनबीपन को मिटाने में समर्थ हो सके थे। इस ग्रंथ का सांस्कृतिक तथा साहित्यिक दोनों दृष्टियों से बहुत महत्व है। इसकी प्रबंध कुशलता, विलंब, श्रृंगार के वर्णन में जायसी अपने उपमान आप ही है। निसंदेह प्रेम के उदात्त स्वरूप की अनुभूतियों की अभिव्यक्ति की दृष्टि से पद्मावत हिंदी का सर्वोत्कृष्ट ग्रंथ है और इंग्लिश आदि भाषाओं में इसका अनुवाद हो चुका है। बाबू गुलाब राय के शब्दों में जायसी महान कवि है, उनमें कवि के समस्त सहज गुण विद्यमान है। उन्होंने समसामयिक समस्या में के लिए प्रेम की पीर की देन दी। उस पीर को उन्होंने शक्तिशाली महाकाव्य के द्वारा उपस्थित किया। वह अमर कवि रहस्यवाद आत्मा की वह स्थिति है जबकि वह बाहरी वस्तुओं से संबंध तोड़कर भावनामय लोक में पहुंच जाता है, जहां वह अपने और परमात्मा के बीच एक रूपता का अनुभव करने लगती है और उसे अलौकिक आनंद की अनुभूति होती है। जायसी में सूफी रहस्यवाद पूर्ण रूप में पाया जाता है, किंतु वे भारतीय कवि थे, अतः उनके रहस्यवाद पर अद्वैतवाद की भावना का भी यथेष्ट प्रभाव है। सूफी कवियों ने अपने प्रेम कथानकों की देशी को परमात्मा का प्रतीक माना है और प्रेमी को आत्मा। जायसी ने भी अपनी प्रेम कहानी में पद्मावत को परमात्मा और रत्नसेन को आत्मा के रूप में कल्पित करके अनेक अलौकिक प्रसंगों से अलौकिक पक्ष का संकेत किया है। उनके काव्य में समस्त के उस प्रियतम के समागम के लिए उत्कंठित दिखाई पड़ती है। हिंदी कवियों में यदि कहीं रमणीय और सुंदर अद्वैतवादी रहस्यवाद है तो वह जायसी में ही, जिनकी भावुकता बहुत ही उच्च कोटि की। नागमती के विरह वर्णन में 12 मासा का एक विशेष स्थान है। प्रत्येक मास की प्राकृतिक दशा में के साथ नागमती के हृदय के रूप और हर्ष की जो अभिव्यंजना की गई है वो अवस्था अनुपम। एक छोटा सा लिखा हुआ, यह तन जारो छार करी कहाँ की पवन उड़ाओ मकुट ही मारग उड़ी परे अंत धर जहाँ
जायसी को अपने पद्मावत में जितनी सफलता वियोग में मिली है उतनी संयोग पक्ष में नहीं, यद्यपि उनका यह पक्ष भी सजीव है और इस दिशा में उन्होंने काफी मर्म स्पष्टी चित्र अंकित किए हैं, पर उनमें इतनी व्यापकता तीव्रता और गंभीरता नहीं दिखी जितनी की विक्रम श्रृंगार में है। पद्मावत एक प्रबंध काव्य है, अतः इसमें श्रृंगार रस के अतिरिक्त अन्य रसाओं का समावेश भी हुआ है। पद्मावत एक घटना प्रधान काव्य है, जायसी ने सदस्य मूलक अलंकारों का सफल प्रयोग किया है। इसके अतिरिक्त श्लेष, व्यतिरेक, संदेह, अनुप्रास, निर्देशना आदि अलंकारों का भी उन्होंने प्रयोग किया है। जायसी ने दोहा चौपाई छंदों को अपनाया है और उनका अवधी भाषा में सफल प्रयोग किया है। उन्होंने ठेठ अवधी के पूर्वी पद को अपनाया है, उनकी भाषा प्रसार माधुर्य गुणों से परिपूर्ण है। काव्य परंपरा के सर्वश्रेष्ठ कवि जायसी हैं। उनके काव्य पद्मावत चित्र रेखा का बीज भाव प्रेम है, उनकी अन्य कृतियों में भी प्रेम का महत्व प्रतिपादित किया गया है। वस्तुतः सूफी साधना के मूल में प्रेम ही सर्व प्रधान तत्व है। आरंभ से लेकर सूफी साधना के चरम विकास तक जितने सूफी साधक हुए हैं प्रायः सभी ने प्रेम की दिव्यता, व्यापकता और आलोकमयता का प्रतिपादन किया है। जायसी ने प्रेम को केंद्र में रखकर कथा के माध्यम से सूफी साधना के गूढ़ रहस्य को प्रकट किया। मनुष्य के जीवन को सार्थकता प्रदान करने वाला ना जप है, ना तप है, ना ज्ञान, ना ध्यान, ना वैराग्य, ना पूजा, वह प्रेम के बल पर दिव्यता प्राप्त करता है। वह प्रेम निष्ठा के लिए मनोभूमि प्रस्तुत करते हैं। प्रेम ही मनुष्य को ईश्वर के निकट ले जाता है, प्रेम ही ईश्वर है, संपूर्ण सृष्टि प्रेममय है। इसकी रचना प्रेम के लिए, प्रेम को स्थापित करने के लिए की गई है। प्रेम ही सत्य है, प्रेमी चेतना का संस्कार करता है, सृष्टि का कण कण अज्ञात प्रिय को खोज रहा है। मधुर साधना का केंद्र प्रेम है, प्रेम से बड़ी कोई साधना नहीं। प्रेम ईश्वर और मनुष्य को एक सूत्र में पिरोने वाला तत्व है। प्रेम की ज्वाला में जलकर जो निष्कलुष हो गए हैं वही सच्चे साधक हैं, उन्हीं का जीवन सार्थक है। प्रेम ने ही जायसी को अमर बनाया। राम ही केवल प्रेम प्यारा, राम लेहु जेव जाननी। धन्यवाद। धन्यवाद सर। धन्यवाद। आवाज आ रही है? कैन यू हियर मी? कैन यू हियर मी? जी जी हो गया मैडम। आपको सुना लगा है सर? जी जी। धन्यवाद सर। इस सत्र सभी शोध पत्र प्रस्तुत हो चुके हैं। अब मैं इस सत्र के अतिथि डॉक्टर श्याम सुंदर पांडे सर से निवेदन करती हूँ कि वे इस सत्र के बारे में आपने आपके बहुल्य विचार रखे। श्याम सुंदर पांडे सर जी। श्यामचंद्र पांडे सर, आवाज आ रही है आपको? हाँ जी, अभी आवाज आई, अनम्यूट पर था इसलिए आवाज नहीं आ रही थी। स्वागत है सर। जी जी जी, धन्यवाद। इस सत्र के श्यामचंद्र पांडे सर, हम आपकी क्या सुनना चाह रहे हैं इस सत्र के बारे में? हाँ मैडम, मैं शुरू कर रहा हूँ। इस सत्र के बारे में आपके विचार जानना चाहे। जी सर, शुरू करें, शुरू करें सर। हेलो। हाँ सर, आप शुरू करें सर। जी, इस सत्र के अध्यक्ष आदरणीय डॉक्टर सतीश पांडे जी और इस आयोजन से जुड़े अन्य विद्वान, सूफी के मर्मज्ञ विद्वान मित्रों, मनीष जी द्वारा मुझे थोड़ी बात सूफी के सिद्धांतों पर, सूफी मत के सिद्धांतों पर बात करने के लिए कहा गया था। मैं अपनी बात उस पर केंद्रित करूंगा और बाद में थोड़ी कव्वाली से लेकर के सूफी सिद्धांतों को जोड़ने का प्रयास करें।
मुस्लिम कट्टरता के परिणाम स्वरूप जिस प्रेम साधना सूफी मत का प्रारंभ हुआ था वह तत्कालीन समाज में ईश्वर की साधना के लिए एक सरल मार्ग प्रस्तुत कर रहा था। सामान्य जनता के लिए यह मार्ग संतों की योग साधना और ज्ञान मार्ग से काफी सहज था और इसी सहज मार्ग को सामान्य जनता तक प्रचारित प्रसारित करने के लिए मुस्लिम संतों ने जिस प्रेम मार्ग की स्थापना की वही मत सूफी मत के रूप में जाना समझा गया। भारतीय समाज में इसकी लोकप्रियता का एक मुख्य कारण यह रहा कि इनके यहाँ धार्मिक कट्टरता जैसे और भेदभाव जैसी कोई बात कभी नहीं रही, आज की कवालियों में भी नहीं मिलती है। यही कारण था कि सामान्य जनता ने इसको काफी स्वीकार किया। यह मत अपने धार्मिक दृष्टिकोण में पूर्णतः स्वच्छंद था और इन्होंने अपने सिद्धांतों की अभिव्यक्ति प्रेम गाथाओं के माध्यम से की। इसी को आधार मानकर हिंदी साहित्य के अनेक लेखक प्रेम काव्य का प्रारंभ ही आजकाल के कवि मुल्ला दाऊद की रचना चंद्रावत या चंद्रावली से मानते हैं। सूफी मत जिन सिद्धांतों को लेकर के अपने साधना के मार्ग में चलता है उन सिद्धांतों में सबसे पहला है ईश्वर। असल में ईश्वर इनके यहाँ नारी या आप कहें कि प्रेमिका के रूप में आता है और भक्त आत्मा जो है वह प्रेमी पुरुष के रूप में। हमें यह ध्यान रखना होगा कि इन्हीं के समकालीन जो संत साहित्य चल रहा था वहां पर बिल्कुल इसके विपरीत था। वहां पर परमात्मा पुरुष के रूप में था और आत्मा नारी के रूप में। यह जो सिद्धांत का प्रथम पक्ष है ईश्वर, तो इनका ईश्वर के प्रति जो दृष्टिकोण था वह एकेश्वरवादी था। इनके ईश्वर का नाम आप कहें कि हक था, जिसकी साधना के इन्होंने चार पड़ाव माने, शरीयत, तरीकत, मारिफत और हकीकत। साधक इन चारों अवस्थाओं से गुजर करके आगे बढ़ता था और हाल की अवस्था में पहुंचता था। हाल की अवस्था को भी उन्होंने चार दशाओं में विभाजित किया, नासूर, मलकत, जबरत और लाहूर। पहली दशा में यानी शरीयत में जो साधक था वह कर्म कांड का अनुसरण करता था। जो दूसरी दशा थी वहां तरीकत के, उस तरीकत में साधक उपासना में लीन हो जाता था। जो तीसरी अवस्था थी मारिफत की, वहां पर वह आरिफ बन जाता था। और चौथी अवस्था यानी हकीकत, परम तत्व की उपलब्धि। इस दशा में पहुंचा साधक सांसारिक मोह माया को छोड़कर अपनी प्रिया यानी ईश्वर के प्रति लीन हो जाता था, ईश्वर में लीन हो जाता था। पहले के वक्ताओं ने सूफी संतों के प्रेम की बात की। असल में सूफी साधना का जो सूफी मत का दूसरा सिद्धांत है वह प्रेम है और प्रेम इनके काव्य का इनकी साधना का सबसे महत्वपूर्ण पक्ष है। लौकिक प्रेम यहाँ अलौकिक सत्ता तक पहुंचने का एक माध्यम बनता है और प्रेम ही वह साधन है इनके लिए जिसके द्वारा ईश्वर की प्राप्ति की जा सकती है। प्रेम भी पूर्णतः निस्वार्थ भाव का, पूर्ण समर्पण भाव का, जिसमें किसी प्रकार का कोई छल कपट आदि न। निस्वार्थ प्रेम की ज्योति प्रज्वलित होने पर ही साधक परमात्मा से मिलने के लिए बेचैन हो उठता है और उसके लिए वह जीवन में आने वाले, रास्ते में आने वाली तमाम बाधाओं को पार करता हुआ, उनका सामना करता हुआ अपनी प्रिया यानी ईश्वर तक पहुंचने का प्रयास करता है। जो तीसरा सिद्धांत है इनके मत का वह है शैतान अथवा पीर। सूफी मत की कल्पना है कि साधन कल्पना के रास्ते में शैतान आराधक को बार बार परेशान करता है, बार बार अनेक प्रकार की बाधाएं लेकर आता है और उन बाधाओं को पार करने का जो माध्यम है, जो उसका सहयोगी है वह पीर बनता है। आप ध्यान देंगे कि संत साहित्य में भी माया बाधक बनती है, हिंदू के भी जो अन्य मत हैं, हिंदू मतावलंबियों के द्वारा भी मोह माया को
ईश्वर की साधना में बाधक के रूप में स्वीकार किया गया है। तो एक तरह से जो शैतान है इनके यहाँ, वह आराधक की दृढ़ इच्छा का की जांच पड़ताल करने का एक माध्यम भी है। आखिर आराधक के अंदर कितना इच्छा शक्ति है अपनी प्रिया तक, अपने ईश्वर तक पहुंचने का, और उससे मुक्ति का मार्ग पीर के द्वारा उपलब्ध कराया जाता है उसको। जो इनका चौथा सिद्धांत है वह है जीव। जीव को इन्होंने ब्रह्म माना है और आदमी को या बंदे को अल्लाह का प्रतिरूप माना है, जिसके माध्यम से वह अपने सद्कर्मों को पूरा करता है। यानी बिल्कुल वैसे ही जैसे हम हिंदू धर्म के मतावलंबियों के द्वारा यह कहा जाता है कि मानव में ईश्वर बैठा हुआ है और मानव के द्वारा ही ईश्वर अपने कार्यों को कराता है, या ईश्वर के द्वारा प्रेरित कार्यों को ही मानव करता है, कुछ कुछ यही विचार इनके यहाँ भी मिलता है। सीधी सी बात है कि इनकी यह विचारधारा अद्वैतवाद से प्रभावित दिखाई देती है। जो सूफी मत का पांचवा सिद्धांत है वह है सृष्टि। सृष्टि के उपादान का कारण रूह है। यह एक अलौकिक शक्ति है जो अंश रूप में मानव में विद्यमान होती है। बिल्कुल वैसे ही जैसे हम कहते हैं कि हर जीव में जो आत्मा विद्यमान है वह परमात्मा का ही एक अंश है। सूफियों के अनुसार रूह का जो संबंध शरीर से है वही सृष्टि से है। ईश्वर से अपनी सत्ता को सर्वप्रथम रूह का रूप दिया, जिसमें सृष्टि एवं फरिश्तों की उत्पत्ति हुई, ये इनका मानना है। सूफियों के अनुसार सृष्टि वह दर्पण है जिसमें अल्लाह के आत्मदर्शन की कामना पूरी होती है, और इस दर्पण में अल्लाह का जो प्रतिबिंब पड़ता है वही इंसान है। यानी बिल्कुल वही कबीर जो कहते हैं हम में तुम में खड़े खम्भ में सब में व्यापे राम, यहाँ पर भी जो अल्लाह है ईश्वर है वह सर्वव्यापी है और सभी जीवों में बैठा हुआ है। अलग अलग रूपों में दिखाई देता है, जो हिंदू धर्म एको हम बहुस्यामी की बात करता है। जो इनका छठा और अंतिम सिद्धांत है वह है अनलहक। साधक के मन में ईश्वर के प्रति जो आकुलता उत्पन्न होती है उसमें वह विरह की अनुभूत करता है। वह अपनी प्रिया के प्रति जिस व्याकुलता का अनुभव करता है वही अंततः जीव और ब्रह्म को एकाकार कर देती है, और इसके बाद जीव आत्म साक्षात्कार करके अनलहक अर्थात अहम ब्रह्मास्म की स्थिति में पहुंचता है। इस रूप में हम कह सकते हैं कि जिन सिद्धांतों को अपनाकर सूफी मत विकसित हुआ उस पर बौद्ध धर्म, वेदांत, भारतीय दर्शन, महायान, सहजयान आदि अन्य जो भारतीय विचारधाराएं थी उनका प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। यह परंपरा सूफी कवि मुल्ला दाऊद की रचना चंद्रायन से प्रारंभ होकर कुतुबंश शेख की मृगावती मंजन आदि रचनाओं में तो मिलती ही है, जायसी में आकर के इसका सर्वोत्कृष्ट रूप दिखाई देता है। अगर इनके 300-400 वर्षों के इतिहास में देखें एक नजर डालें तो जो प्रेमाख्यान है, प्रेमाख्यानों की प्रमुख चर्चित प्रेमाख्यानों की संख्या लगभग 20 के आसपास ठहरती है, जो 1370 ईस्वी के हंसावली असाइयत से लेकर के और इंद्रावती नूर मोहम्मद की 1744 ईस्वी तक के बीच की पद्मावती उसी के बीच आती है, तथा रूपमंजरी जानकवि की आज जो रचनाएं हैं इनमें आप सभी में सूफी विचारधाराओं को देख सकते हैं। एक बात स्पष्ट रूप से और वक्ताओं ने भी चर्चा की कि इनके यहाँ जो काव्य की रचना की गई वो ज्यादातर प्रबंध काव्य थे, और उन प्रबंध काव्यों में जब जो नायक या नायिका थे वो विशेष करके हिंदू राजा रानी या हमारे ऐतिहासिक पौराणिक पात्रों को लेकर के ही इनकी रचनाएं हुई। अधिकांशतः ये रचनाएं मुस्लिम कवियों द्वारा ही की गई, लेकिन कुछ रचनाकार इसमें हिंदू भी मिलते हैं। सूफी कवियों ने यहाँ जो प्रेमाख्यान मिलता है वह मूल रूप से प्रबंध काव्य है, और ये लोक प्रचलित जो तत्कालीन समाज में भारतीय समाज में हिंदू घरों में कथाएं प्रचलित थी
उनको आधार बना करके ही इनकी रचनाएं की गई। आगे चलकर कव्वाली आती है, और हम अगर भारतीय अपनी फिल्मों पर एक नजर डालें तो प्रारंभ से लेकर के और 21वीं सदी तक की तमाम फिल्मों में 100 से अधिक कव्वालियां हमको मिल जाती हैं, जो सामान्य जनता की जबान पर रहती रही हैं, देखी जाती हैं, सुनी जाती हैं, गाई जाती हैं। इस कव्वाली गायन का प्रारंभ मुख्य रूप से ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, एक प्रपत्रवाचक द्वारा इसकी चर्चा की भी गई, से माना गया, जो 10वीं मुहर्रम 561 हिजरी को अजमेर पहुंचते हैं, और उन्होंने ही सर्वप्रथम फारसी में कुछ गजलें कही थी। लेकिन हमारे हिंदी के एक विद्वान भगवत शरण उपाध्याय का मानना है कि ऐसा नहीं है, कव्वाली का प्रारंभ अमीर खुसरो से होता है, और भारत में सर्वप्रथम कव्वाली गायन का प्रारंभ अमीर खुसरो ने किया। हिंदी आप कह सकते हैं कि गीतों के रूप में या फिल्मों में सूफियों का प्रभाव फिल्मी गीतों पर जो दिखाई देता है, जो इन कव्वालियों पर दिखाई देता है, इनकी एक प्रमुख विशेषता रहती है कि जो आराधक है, जो गायक है, वह प्रारंभ में किसी सार्वजनिक स्थान पर, स्थल पर, पवित्र स्थल पर अपना गायन प्रारंभ करता है, कुछ देर के बाद वह भावावेश में आकर के अपनी आवाज को, अपनी लय को, अपनी गति को बढ़ाता है, और वहां पर जो उपस्थित लोग हैं सारे लोग उसी भावावेश में झूम करके गाने लगते हैं, और वह एक समा सी बन जाती है जिसमें पूरा का पूरा वातावरण झूम उठता है। कव्वालियों के भी कई रूप हैं, लेकिन जो हमारी फिल्मों में दिखाई देते हैं वो मुख्य रूप से दो, एक तो ईश्वर की प्रार्थना जिसमें की जाती है, जिसमें मानव के कल्याण की बात की जाती है, किसी व्यक्ति विशेष के कल्याण की बात आपको यहाँ कम मिलेगी। जो कल्याण के पर आधारित कव्वालियां हैं उनमें संपूर्ण मानव के कल्याण की बात की जाती है, और सभी के सभी लोग आप कह सकते हैं कि बाद के जो कव्वाली आते हैं उनमें हम, नाक, मनकस और कुछ रूप दिखाई देते हैं। मैं वही कह रहा था कि हम जो है वो ईश्वर की प्रार्थना का एक रूप है, और भारतीय फिल्मों में यह हम, और दूसरा जो है वह प्रेम का जो रूप है वह प्रेम दिखाई देता है। अब मैं कहना यह चाहता था कि सूफी सिद्धांत में जो प्रेम और ईश्वर के प्रति जो समर्पण का भाव था, वही समर्पण का भाव और वही प्रेम का भाव आज की कव्वालियों में भी हमें देखने को मिलता है, और उसमें बिल्कुल जो गायक है, जो आराधक है, वह उस स्थिति में पहुंच जाता है जो हम कहते हैं तुम ही करता, तुम ही भरता, तुम ही भरता हो सृष्टि के, यानी संपूर्ण सब कुछ आपके सब कुछ जो है कि तुम्हारे ही हाथ में है, और ये कहते हुए जो ईश्वर है वह संपूर्ण रूप तो फिर कौन है आदमी? हमारे में आपको एक ऐसे आदमी के बारे में बताऊंगा।
की कोई दिलचस्पी नहीं, हिंदुस्तान। जब तलक तू बना दे ना दिल की दर्ज तेरे न जाए जवानी भर तो झोली मेरी ताजदारे। तो मैं ये कह रहा था कि जैसे हिंदू भक्तों में आप लोग कई बार देखते हैं कि भक्त ईश्वर के सामने अपनी जिद प्रस्तुत करता है कि हे प्रभु मैं आपकी शरण में आया हूँ, जब तक मेरी मन्नत मेरी इच्छा पूरी नहीं करोगे तब तक मैं आपके दरवाजे को छोड़कर जाऊंगा नहीं। कुछ कुछ बिल्कुल यही प्रवृत्ति इन कव्वालियों के यहाँ या आप कह सकते हैं इन आराधकों के यहाँ देखी जा सकती है। मैं अपनी बात यही समाप्त करता हूँ और भाई मनीष को महाविद्यालय को विशेष धन्यवाद देता हूँ कि आप लोगों ने मुझे बोलने का अवसर दिया। धन्यवाद। धन्यवाद सर। धन्यवाद निम्बालकर मैम। धन्यवाद सर आपके बहुमूल्य मार्गदर्शन के लिए। अब इस सत्र अध्यक्ष प्रोफेसर सर पांडे सर से निवेदन करती हूँ कि वे आपके बहुमूल्य विचारों से हमें लाभान्वित करें। आदरणीय डॉक्टर सतीश पांडे सर से अनुरोध है कि इस सत्र के अध्यक्ष के नाते अपना अध्यक्षीय भाषण दें। आदरणीय डॉक्टर सतीश पांडे सर। सत्र के अध्यक्ष प्रोफेसर सतीश पांडे सर आप निवेदन है कि आप आपके बहुमत चारों हमें लाभान्वित करें। अनम्यूट करिए मुझे। हाँ आवाज सुनाई दे रही है। जी सर। जी सर। हाँ ये सत्र बहुत ही जीवंत और अच्छे प्रपत्रों वाला रहा। कुल मिलाकर इसमें 4 प्रपत्र करीब करीब रखे गए। डॉक्टर सत्यवती चौबे ने भारतीय उपमहाद्वीप में सूफी परंपरा की बात की और उन्होंने भारतीय ही नहीं बल्कि सूफी मत के आरंभ से लेकर के और पूरी परंपरा बता रही और उसमें मुख्य रूप से जो उनकी समन्वयकारी प्रवृत्ति रही उनमें जो उदारता रही और उनकी संगीत की परंपरा आदि की चर्चा की। डॉक्टर विभा ठाकुर का प्रपत्र सूफी साहित्य में स्त्री की छवि को लेकर था और स्वाभाविक है कि विभा जी स्वयं स्त्री हैं इसलिए वो स्त्री की वेदना को बड़ी गहराई से अनुभव करती रही हैं और उन्होंने अपने प्रपत्र में बड़ी बारीकी से सूफी साहित्य को केंद्र में रख करके उस पुरुष वर्चस्ववादी परंपरा और उसकी जो स्थितियां थी स्त्री की उनको बताया। अगर मध्यकाल में उन्हें प्रेम की आजादी थी तो समर्पण और अनन्यता की शर्त पर ही थी और उन्होंने ये संकेत किया कि जो एक निष्ठता की अपेक्षा की जाती है स्त्री से पुरुषों के प्रति ऐसी कोई अपेक्षा उस युग में नहीं दिखाई देती। वैसे उन्होंने बहुत सारे ऐसे संदर्भ भी दिए जिन संदर्भों को अलग अलग मत के हिसाब से अलग अलग व्याख्यायित भी किया जा सकता है और जब हम अन्योक्ति और समासोक्ति की बात करते हैं तो यह नैहर रहना दिनचारी का वही अर्थ नहीं होगा जो उन्होंने लगाया लेकिन निश्चित रूप से उस मध्ययुगीन
नारी की पीड़ा को और उसकी पराधीनता को जिस तरह उन्होंने रेखांकित किया, उस पर हमें नए ढंग से विचार करने की जरूरत है। डॉक्टर रामशंकर जी ने जायसी के संदर्भ में उनके पूरे साहित्य का आकलन करते हुए पद्मावत और अकरावत वगैरह की भी चर्चा की, प्रेम के उदात्त रूप की चर्चा की, लेकिन एक बड़ा अच्छा वक्तव्य डॉक्टर श्याम सुंदर पांडे जी ने दिया जिसमें सूफी सिद्धांतों की बात करते हुए उनकी चार जो अवस्थाएं हैं उनका जिक्र करते हुए प्रेम, शैतान, अनलहक तक की चर्चा उन्होंने की और उसके बाद कव्वाली गायन की परंपरा पर भी उन्होंने विस्तार से अपनी बात रखी। कव्वाली गायन में जो जिस भावावेश की वो चर्चा कर रहे थे उस तरफ कल भी बात की गई थी। असल में ये एक ऐसी मनोदशा होती है, जैसे अगर हम कृष्ण भक्ति काव्य में चैतन्य महाप्रभु को देखें तो उनकी भी वही दशा थी कि वो कृष्ण को याद करते करते विह्वल हो जाते थे, रोने लगते थे, मूर्छित हो जाते थे। कुछ वही स्थिति कव्वाली गायन के संदर्भ में भी देखी जाती है। कल इसकी चर्चा हो रही थी कि जब जोर जोर से वो गायन करते हैं तो उनका उद्देश्य ये होता है कि वो अपने आप को पूरी तरह से शेष जगत से काट करके और ईश्वर के साथ तादात में जोड़ने का प्रयत्न कर रहे होते हैं। तो इस तरह से ये सत्र जिसमें ये सभी प्रपत्र पढ़े गए बड़े ही महत्वपूर्ण हैं और विचारोत्तेजक प्रपत्र रहे। असल में मुझे जो कुछ सामान्य बातें अब इसके बाद और कुछ कहने के लिए सूफी साहित्य के बारे में बचता नहीं, फिर भी एक उस समय को लेकर के मैं कुछ बातें कहना चाहता था कि जब जिस समय इस्लाम का प्रभाव भारत में पड़ना शुरू हुआ और उनके साथ ही ये सूफी भी आए तो सूफियों का अपना एक अलग जीवन था जो एक तरह से खुदा की राह पर चलने वाले ऐसे फकीर थे जिन्होंने दीनता और नम्रता के साथ अपना जीवन व्यतीत करने का निश्चय किया था और इसके लिए भूख प्यास और अपनी सांसारिक सुविधाओं की कोई अपेक्षा किए बिना वो अपना जीवन व्यतीत करते थे। कल भी इस बात पर काफी चर्चा हुई थी। यद्यपि वे इस्लाम की धर्म शिक्षा का पालन करने में विश्वास रखते थे लेकिन उनकी साधना जैसे जैसे मानसिक पक्ष की ओर अधिक प्रवृत्ति हो जाती थी वैसे वैसे वो बाह्य विधानों से उदासीन होते जाते थे और अंतःकरण की पवित्रता और हृदय के प्रेम को ही वो मुख्य मानने लगे थे। बाकी बातों को वो बाह्य डंबर मानते थे और इसीलिए वो तमाम इस्लामी उन सिद्धांतों की व्याख्या अपने ढंग से उदारवादी ढंग से करते हुए देखे जाते हैं। असल में जब ये आए थे उस समय भारतीय परिवेश में भक्ति की धारा प्रवाहित हो रही थी जिसकी चर्चा बार बार की गई कि अद्वैतवाद का प्रभाव है या बुद्धिज्म का प्रभाव है। तो ये जो प्रभाव थे उस समय वेदांत आदि से प्रभावित होकर के उन्होंने जिस तरह से अपनी विचारधारा में परिवर्तन लाया उसका कारण ये था कि वो उदार प्रकृति के थे और उदार प्रकृति का व्यक्ति जो भी अच्छा है चाहे वो किसी भी मत या सिद्धांत से जुड़ा हुआ हो उसको वो सहज ही स्वीकार करता है। ये भारतीय परंपरा भी रही है कि भारतीय परिवेश में चाहे सिद्धांत और मत के कितने भी विभाजन होते रहे हों लेकिन जिन जिन महान रचनाकारों और संतों और भक्तों ने
अपनी रचनाएं लिखी, चाहे वो कबीर हो, तुलसी हो, नानक हो, उन्होंने सभी धर्मों की अच्छाइयों को लिया, ग्रहण किया। तो ये जो ग्रहण करने की एक शक्ति या एक विशेषता भारतीय परिवेश में रही है, शायद इन सूफी कवियों ने भी उसको अपनाया। और मुख्य बात जो प्रेम का शुद्ध मार्ग दिखाते हुए वे संकेत करते हैं कि सामान्य जीवन दशाओं को जीते हुए उस ईश्वर से प्रेम किया जाए, तो ये एक तरह से मनुष्य मात्र के हृदय पर जो एक प्रभाव पड़ता था उसकी ओर वो संकेत कर रहे थे। असल में जो सांस्कृतिक सामंजस्य बनाए रखने की उनकी एक इच्छा थी, उसको उन्होंने बताया। कल भी इस बात पर अफरोज जी ने बहुत अच्छी तरह से संकेत किया था कि ये गंगा जमुनी तहजीब निर्मित हुई थी, और निश्चित रूप से उस समय के दोनों समाजों और उनकी मान्यताओं को जोड़ने वाली एक महत्वपूर्ण कड़ी थे ये सूफी लोग, जहां भारतीय साधना पद्धतियों को भी उन्होंने स्वीकार किया, उसके वो विरोधी कभी नहीं रहे। उनके इस उदारतापूर्ण प्रेम मार्ग ने भारतीय जनमन को भी आकृष्ट किया, और वे सामान्य मनुष्य धर्म के सच्चे अनुयायी बनकर सच्चे भक्त का जो प्रधान गुण होता है दैन्य, उसमें पूरा भरोसा रखते थे। इनके प्रेम भक्ति से आपूर्ण मन में अहंकार के लिए कोई स्थान नहीं था, और इसीलिए न तो वो कट्टरपन को कभी चोट पहुंचाने वाली बातें कहते थे, और न ही किसी से कोई इस तरह का मतभेद रखते थे। यहाँ तक कि जायसी जब खुद ही बड़े सहज ढंग से स्वीकार करते हैं कि वो तो पंडितों के पछलगा हैं, हाँ पंडितन केर पछलगा, किछ कह चला तबल दे डगा। यहाँ तक कि कबीर को भी वे अपने से बड़ा साधक मानते हैं, और बड़ी सहजता से स्वीकार कर लेते हैं कि एक जुलाहे सौ में हारा। ये सभी सूफी कवियों ने फारसी की मसनवी शैली, जो मसनवी शैली थी, उसे अपनाया। लेकिन मजे की बात ये है कि उन्होंने भारतीय लोकमानस में रची बसी कथाओं को माध्यम बनाया, और उसके द्वारा अपनी प्रेम भक्ति प्रकट की। ये जो समन्वय की बात मैं कर रहा हूँ, चाहे वो दार्शनिक मतों के समन्वय की या सामाजिक जो समन्वय की बात है, ये जो साहित्य में भी इस तरह की शैलीगत जो समन्वय उन्होंने इस तरह का बनाया, वह भी उनके उसी रूप का ही प्रमाण है। तो इस तरह से ये कह सकते हैं कि जो सूफी साहित्य रहा, वो अपने उस सांस्कृतिक समन्वय के कारण अधिक महत्वपूर्ण बन पड़ा। एक महत्वपूर्ण बात इसमें ये दिखाई देती है कि ये पूरा सूफी साहित्य जनोन्मुख है। जनोन्मुख से मेरा मतलब ये है कि प्रेम का लोक पक्ष इनके यहाँ प्रस्तुत हुआ है। जैसे मसनवियों में जो प्रेम कथाएं हैं, वहाँ एकांतिकता दिखाई देती है, लेकिन ये सारे के सारे प्रेमाख्यान लोक संबद्ध हैं, और इसीलिए इनमें पारिवारिक सामाजिक जीवन की तमाम स्थितियों का चित्रण होता है। जायसी आदि को हम संदर्भ में स्पष्ट ढंग से देखते हैं। पांडे जी ने अभी सूफी सिद्धांत की चार अवस्थाओं की चर्चा की। असल में सूफी साहित्य पूरा का पूरा इसी दार्शनिक मान्यता को लेकर चलता है। ये एक अवस्था है, जैसे शरीयत जिसमें धर्म ग्रंथों के तमाम नियमों का विधिवत पालन किया जाता है,
तरीकत वह स्थिति है जहां इंद्रियों का दमन करते हुए परमात्मा तक पहुंचने का मार्ग खोजा जाता है और बाहरी क्रियाकलाप से परे होकर केवल हृदय की शुद्धता द्वारा ईश्वर का ध्यान वो करते हैं। हकीकत वास्तव में वह सत्य के बोध का समय है और उसके बाद जब यह ईश्वरीय सत्ता या सत्य का बोध हो जाता है तो जो अंतिम अवस्था होती है जहां मारिफत की बात की जाती है साधक की आत्मा का उस ईश्वरीय सत्ता से मिलन जैसा हो जाता है, दोनों एक दूसरे में लीन हो जाते हैं। ये जो चार अवस्थाएं रही हैं जायसी आदि ने भी इनका जिक्र सीधे सीधे किया है। जायसी जब कहते हैं कि चार बसेरे जो चढ़े सत सौ उतरे पार तो इन्हीं के संदर्भ में बात की जाती है। यहीं दो चीजें और उल्लेख में आती हैं, पांडे जी ने इनका जिक्र नहीं किया शायद उस संदर्भ में बचा रह गया कि एक अवस्था फना की इसमें आती है। कवालियों में असल में इसका बड़ा जिक्र होता है। फना की अवस्था वो होती है जब अपनी अलग सत्ता की प्रतीति नहीं रह जाती, पूरी तरह से हम ईश्वरीय सत्ता के प्रति समर्पित हो जाते हैं। और बका की स्थिति का भी जिक्र होता है जिसमें परमात्मा में स्थित होने की एक संकल्पना होती है। तो इस तरह से सूफी सिद्धांत पूरा का पूरा जिस ईश्वरीय प्रेम का सिद्धांत माना जाता है उसको बड़े सहज ढंग से कभी इश्क मिजाजी से इश्क हकीकी की यात्रा कहा जाता था, जिसे हम दूसरे शब्दों में कहें तो लौकिक प्रेम के माध्यम से उस ईश्वरीय प्रेम तक पहुंचने की अवस्था। असल में ये प्रेम जो है इन सूफी कवियों में ही नहीं बल्कि जो संत कवि हैं उनमें भी प्रेम की यही प्रगाढ़ता यही व्याकुलता दिखाई देती है। कबीर को आप बार बार याद करें तो प्रेम की वो जिस तरह से व्याख्या करते हैं और जिस तरह प्रेम पंथ को उसकी कठिनाइयों का जिक्र करते हैं, उसमें जो विरह की स्थिति देखते हैं, तो सूफियों ने इसको रहस्यवाद से जोड़ा और इस रहस्यवाद को कभी वो परमात्मा के प्रियतम के रूप में देख करके जगत के नाना स्वरूपों को उस प्रियतम की रूप माधुरी की छाया से संबोधित करते हैं, मानते हैं कि संसार के विविध रूपों में ही उस प्रियतम की छाया दिखाई देती है। अगर जायसी कहते हैं कि रवि सस्य नखत दीपही वही ज्योति रतन पदार्थ मानिक मोती, तो इसी ओर वो संकेत करते हैं। दूसरी तरफ ये सूफी प्राकृतिक रूपों और व्यापारों में उस परमात्मा से मिलने की विरह व्याकुलता की ओर संकेत करते हैं। जिस विरह के बाणों की चर्चा जायसी ने बार बार की है, जहां वो कहते हैं कि उन बानन अस को जो न मारा वेद रहा सगरव संसारा, गगन नखत जो जगह जो जाहि न गने वह सब बाण ओहि के हने। ये जो प्रेम का बाण है विरह का बाण है जो संपूर्ण संसार को हनता है उसे बेधता है और संसार की सारी गतिविधियां उसी ईश्वर से मिलने की विरह व्याकुलता लगने लगती हैं, तो ये ऐसा प्रेम है। जैसे चर्चा की गई कि मीरा की स्थिति इसी तरह के प्रेम की है, जैसे मीरा जब कहती हैं कि हेरी मेर मैं तो दर्द दीवानी मेरो दर्द न जाने को है, तो ये सूफी कवि भी कहते हैं कि जाके लागे वही पे जाने प्रेम बान अनियारो। ये प्रेम की चिंगारी जब एक बार सुलग जाती है तो सारे लोक सारा संसार जैसे विचलित हो जाता है।
और इस चिंगारी को सुलगाने का श्रेय इन्होंने गुरुओं को दिया है। इस तरह से प्रेम एक बड़ा ही सशक्त पहलू रहा है, प्रेम ही वह मार्ग है जिसके द्वारा ये सूफी अपनी साधना करते रहे हैं। मुझे लगता है कि कवाली भी किसी ईश्वरीय प्रेम और विरह की अभिव्यक्ति है जो सामूहिक रूप में गाई जाती है। कल निर्मल जी ने इस पर बड़ी विस्तार से चर्चा की कि इसका पारंपरिक रूप चला आ रहा है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, लेकिन सॉरी मुझे ये लगता है कि कवाली का स्वरूप और उसमें जो हिंदुस्तानी रंग घुल रहा है वह उसमें बदलाव ले आएगा और धीरे धीरे हम उसे भाषाई धरातल पर ही नहीं बल्कि संगीत आदि के धरातल पर भी देखेंगे। कल ये चर्चा हुई थी कि जिस तरह से अगर पॉपुलर कल्चर का जो संगीत है कवाली को भी अगर उस संगीत के समकक्ष आना है तो उसमें तमाम परिवर्तन लाने ही होंगे, और फिल्मों में इसका जिस तरह से प्रयोग हो रहा है वो उसी का एक प्रयास है। तो हम मान सकते हैं कि कवाली भी अब अपने स्वरूप को बदल रही है, परंपरागत स्वरूप बदल रहा है। कल अफरोज जी ने कहा था कि यह न तो नात है, न समा है, न भजन है, न जिक्र है, कह सकते हैं कि यह सबका मिला जुला रूप है। भाई मनीष जी ने इस सत्र में मुझे अध्यक्षता करने का जो एक गुरुतर भार सौंपा था मैं उसके लिए उनका आभारी हूँ। और मैं कल उनसे चर्चा भी कर रहा था कि ये विषय चयन जो है अनूठा है, क्योंकि परंपरागत जो साहित्यिक विषय होते हैं उन विषयों पर तो हम साहित्य के माध्यम से चर्चा करते रहते हैं, लेकिन कवाली आदि को जोड़ करके सूफी पूरे आंदोलन को समझने का प्रयास करना और जिस तरह से जीवंत ढंग से सुपोरी जी आदि को जोड़ करके इस वेबिनार में प्रयास किया गया, ये निश्चित रूप से सराहनीय है। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं, धन्यवाद। धन्यवाद सर। निम्बालकर मैम, धन्यवाद सर आपके अनुपूर्ण के लिए। अब यह सत्र आपके विचारों के लिए खुला है। मनीष सर। हाँ जी मैम। हाँ जी मैम। मनीष सर आ रही है, आपकी आवाज आ रही है मैडम। मनीष सर आपकी आवाज आ रही है, हम के लिए कर सकते। हाँ मैम, जो पार्टिसिपेंट रेज हैंड रेज कर रहे हैं मैं उनको अनम्यूट करके, आवाज नहीं रही। जो पार्टिसिपेंट्स हैंड रेज कर रहे हैं मैं उनसे क्वेश्चन ले रहा हूँ मैम। डॉक्टर सुनील यशवंत जी हैं, मैं उनको अनम्यूट कर रहा हूँ। हाँ सुनील जी, अपना प्रश्न पूछे। सर जी, बका जो सूफी प्रेम तत्व के कुछ अर्थ है, इसमें कोई तुलना हो सकती है? सर अपना सवाल दोबारा पूछे, आपकी आवाज ब्रेक हो रही है, दोबारा पूछे। हाँ सर, सूफी प्रेम काव्य की या सूफी काव्य का इश्क और कबीर का प्रेम, इसमें कोई तुलना हो सकती है क्या? जी मैं पांडे सर को कनेक्ट कर रहा हूँ। हाँ सर, मैं पांडे सर को कनेक्ट कर रहा हूँ जी।
हाँ मनीष जी, ये प्रश्न बड़ा अच्छा है और अधिकतर मैं ये सोचता रहा हूँ, कई बार इसकी चर्चा भी करता रहा हूँ कि प्रेम का जो मार्ग है वह दोनों का करीब करीब एक ही जैसा है, लेकिन हमने एक खांचा बना रखा है कि कबीर ज्ञान मार्गी हो गए और बाकी सूफी प्रेम मार्गी हो गए। मुझे लगता है कि ज्ञान मार्ग की चर्चा जायसी के संदर्भ में भी की जा सकती है, जब वो योग साधना हठ योग साधना की बात करते हैं। कबीर ने जितना प्रेम के ऊपर लिखा है, मुझे लगता है कि कहीं भी किसी भी उस तरह से उनके प्रेम और खास तौर पर रहस्यवादी प्रेम की ही चर्चा है। अंतर अगर कहीं कुछ करना है तो ये किया जा सकता है, क्योंकि कबीर पर जो अद्वैतवादी दर्शन है उसका प्रभाव ज्यादा दिखाई देता है, और सूफियों के यहाँ जो फारसी से जो मसनवी शैली की जो या जो ईरान से जो सूफिज्म की जो एक शुरुआत हुई थी उस परंपरा को लेकर को आए थे। तो अगर कोई अंतर है तो इस आधार पर किया जा सकता है, क्योंकि प्रेम तो भारतीय संदर्भ में भी भक्ति का मूल आधार है। यहां तक कि तुलसी भी जब ये कहते हैं कि जाने बिनु न होई प्रतीति, बिनु प्रतीति होई नहीं प्रीति, प्रीति बिना नहीं भगति दृढ़ाई। प्रीति तो प्रेम तो भक्ति का मूल आधार है। नारद के सूत्र से भी अगर देखें तो प्रेम भक्ति का ही एक मूल आधार है। तो ये भारतीय जनमानस में भी, भारतीय परंपरा में भी प्रेम तत्व मौजूद रहा है भक्ति के एक अभिन्न अंग के रूप में, मूल आधार के रूप में। अगर दोनों में अंतर कहीं हम करेंगे कबीर को लेकर के, चाहे यहाँ तक कि हम कृष्ण भक्ति काव्य धारा में भी उनकी जो माधुर्य भक्ति है उसका भी आधार तो प्रेम ही है, तो उस परंपरा को लेकर के एक विभाजक रेखा खींची जा सकती है, उतना ही अंतर मुझे लगता है। धन्यवाद सर। रेखा शर्मा मैम कुछ पूछना चाह रही हैं। रेखा शर्मा मैम अपना प्रश्न पूछे। डॉक्टर रेखा शर्मा मैम शायद वो नहीं है। ईश्वर पवार सर कुछ पूछना चाह रहे हैं। ईश्वर पवार सर, हाँ ईश्वर पवार सर, आपको अनम्यूट किया सर। ईश्वर पवार सर सवाल पूछें। बलिराम धापसे सर ने हाथ उठाया है। बलिराम धापसे सर आप पूछें। बलिराम धापसे सर आप पूछे, मैंने आपको अनम्यूट किया, आप फिर अपने आप को म्यूट कर ले रहे हैं। हाँ हेलो, हाँ पूछिए पूछिए। हाँ वो सूफी मत और कवाली की प्रासंगिकता पर थोड़ा प्रकाश डालने को कहिए सर। मैं सर से, सतीश सर जी। असल में हम लोग कल से इस बात की चर्चा कर रहे हैं कि कवाली का क्या स्वरूप है और सूफी मत का क्या स्वरूप है, और प्रासंगिकता की जब बात हम करते हैं तो ऐसे समय में जहां मानवीय प्रेम और करुणा समाप्त होती जा रही है और सब कुछ धन और भौतिक संपन्नता और सुविधा पर आधारित संबंध बन रहे हैं, मुझे लगता है कि इससे बड़ा और कोई उसकी इससे बड़ी प्रासंगिकता नहीं हो सकती कि अगर हम मानवीय प्रेम की भावना पूरे विश्व में स्थापित कर सकें, और उसके लिए जिस तरह से सूफियों ने उदारता और स्नेह और करुणा और सादगी आदि का उदाहरण प्रस्तुत किया है,
कि ये वो मूल सिद्धांत हैं जो जीवन के, जिनके माध्यम से ही हम मानवीय प्रेम की स्थापना कर सकते हैं, और ये सबसे बड़ी इसकी प्रासंगिकता कही जा सकती है वर्तमान संदर्भ में। धन्यवाद सर। ईश्वर पवार जी, आप अपना प्रश्न पूछिए। आवाज आ रही है सर मेरी? आ रही है सर। आवाज। नमस्कार सर जी, पांडे जी को बहुत दिन के बाद देख रहा हूँ। नमस्कार, आ रही आवाज? बिल्कुल आ रही है, आप बोलिए सर। हाँ नमस्कार जी। हाँ, इश्क हकीकी और इश्क मिजाजी। हेलो। हाँ, इश्क हकीकी, इश्क हकीकी, इश्क मिजाजी का बेस क्या है सर? ये कहाँ से निर्मित हुआ, ये आया कैसे? हेलो सर। मूल आधार, अब इसके असल में लोग बड़े ही सहज ढंग से इसकी हिंदी वाली शब्दावली में व्याख्या कर देते हैं कि लौकिक प्रेम के माध्यम से अलौकिक प्रेम प्राप्त करने की कोशिश। तो अब वो पूरी की पूरी जो सूफी परंपरा है, जिसमें कथाओं का आधार लेकर के वो लोगों तक पहुंचने की कोशिश कर रहे थे, और जिन कथाओं को वो ले रहे थे वो ऐसी कथाएं थी जो इस लोक से जुड़ी हुई कथाएं थी। अब चाहे वो लैला मजनू की कथा हो, या हमारे यहाँ रत्नसेन पद्मावती की हो, या मृगावती की कथा हो, तो ये सारी कथाएं ऐसी हैं जो लौकिक जगत की हैं। तो वो बात इस लौकिक जगत की कहते रहे, और इसके माध्यम से उस अलौकिक प्रेम की बात स्थापित करने की कोशिश करते रहे। अब इस पर जैसे कि शुक्ल जी आदि ने बहुत बार इस बारे में बात कही है कि अन्योक्ति और समासोक्ति की जो बातें हैं पूरे पद्मावत पर आप नहीं लागू कर सकते हैं, तो ये बात है। और लेकिन मूलतः मुझे जहां तक लगता है कि इश्क मिजाजी से इश्क हकीकी वाली स्थिति वही है कि लौकिक प्रेम की जो स्थितियां हैं उनके माध्यम से ही अलौकिक प्रेम की व्याख्या करना, उसको पाने के लिए प्रयत्नशील होना। रेखा शर्मा मैम, अपना सवाल पूछिए। रेखा शर्मा मैम। धन्यवाद मनीष, आपका वेबिनार बहुत ही अच्छा रहा। आपको मेरी आवाज आ रही होगी? चारों पत्र बहुत अच्छे थे। हालांकि सर ने बातों बातों में ही बता दिया कि जो सूफी थे वो ईरान से होते हुए आए। मेरा प्रश्न इसी संदर्भ में था, क्योंकि एक प्रपत्र में कहा गया कि वो अफगानिस्तान से आए थे, तो इसलिए मुझे यही पूछना था कि वो ईरान इराक से होते हुए भारत में आए थे, जिसका जो है समाधान हो चुका है। धन्यवाद। इसके प्रश्न में ही आपका उत्तर छिपा हुआ है। आपने उत्तर दे दिया था सर बताते हुए। धन्यवाद। इसमें एक चीज ये भी है मैम कि मतलब मैं जब इस चीज को थोड़ा बहुत खंगाल रहा था, तो पूरे सेंट्रल एशिया से जो कनिष्का डायनेस्टी है वहां से जो सिल्क रूट की संकल्पना मिलती है वो आपके जीटी रोड तक समय समय पे मुगलों के शासन में और कनिष्का डायनेस्टी से शुरू होते हुए, तो इसके बारे में कहना बहुत मुश्किल है कि वो कब से वो सिल्क रूट शुरू हुआ है और कब से सेंट्रल एशिया से इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ लोग आना शुरू हुए हैं। लेकिन ये माना जा सकता है कि इस पूरे सब कॉन्टिनेंट में अगर सबसे पुराना अगर कोई मार्ग था उस पूरे सेंट्रल एशिया से जुड़ने का, तो वो सिल्क रूट ही था, जिसमें पूरे सेंट्रल एशिया के लोग लगातार यात्राएं करते रहे हैं। और दूसरा रास्ता था समुद्र वाला, जो केरल के किनारे की पट्टी पे हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे सूफी और मुस्लिम 8वीं और 9वीं शताब्दी में भी वो वहां पे उनका जिक्र मिलता है कि वो आए। तो जो व्यापार के मुख्य मार्ग थे, जो जिनको शासकों ने हमेशा किसी न किसी तरह से बना के रखा, ये दो मार्ग थे जिनसे वे लगातार भारत आते रहे। लेकिन सबसे मुख्य मार्ग वही था जिसको हम लोग सिल्क रूट के नाम से जानते हैं। ये कुछ संदर्भ मुझे मिले थे। मीना जाधव मैडम है, वो कुछ पूछना चाहती हैं। मीना जाधव मैम जी। सर नमस्कार सर। मेरा सवाल ये है कि सूफी लेखन क्या वर्तमान में भी हो रहा है? क्योंकि कव्वाली वगैरह जितना भी हम देख रहे सुन रहे हैं, गाने वाले तो बहुत सारे नए लोग हमको दिखाई दे रहे हैं, लेकिन
क्या लेखन में कोई नए लिखने वाले हैं? पांडे सर जी सुनाई दे रहा है? हाँ जी मैम, हाँ जी मैम। सूफियों की परंपरा आगे चली है, लेकिन हमारी मुश्किल यह है कि हम साहित्य में एक कालखंड के अंतर्गत ही उसकी चर्चा करते हैं। वैसे भी अगर हम देखें तो सभी सूफी प्रेमाख्यानों की चर्चाएं नहीं होती हैं, खासतौर पर जब हम जिक्र करते हैं हैदराबाद और दक्कन की, जो दक्षिणी में जो प्रेमाख्यान है उनका जिक्र कहीं जल्दी नहीं किया जाता है, लेकिन वहां भी बहुत कुछ लिखा गया है और ये परंपरा लंबी रही है। मुझे लगता है इतिहास ग्रंथों में भी रीतिकाल तक तो चलती है और बाद में आधुनिक काल में चूंकि परिप्रेक्ष्य हमारा बदल जाता है, इसलिए इन प्रेमाख्यानों का अगर लिखा भी गया होगा तो उनका उल्लेख इतिहासकारों ने नहीं किया। और शायद आपका प्रश्न अगर ऐसी इच्छा से है, मैं भी प्रयत्न करूंगा कि खोजा जाए, लेकिन इतना जरूर है कि आधुनिक काल के यानी 18वीं शताब्दी तक तो लिखे गए हैं और उसके उल्लेख भी मिलते हैं इतिहास ग्रंथों में, लेकिन उसके बाद भी ये लिखा जा रहा है। कोई भी प्रवृत्ति देखिए खत्म नहीं होती है, भक्ति काव्य आज भी लिखा जा रहा है, तो निश्चित रूप से वो लिखा जा रहा होगा, लेकिन अब उसकी चर्चा साहित्य में ज्यादा नहीं होती है, इसलिए इतिहास ग्रंथों में भी साहित्य के उसका जिक्र नहीं होता है। डॉक्टर अब्दुल्ला सर आप अपना सवाल रखें। हेलो, हाँ मेरी आवाज आ रही है मनीष जी? हाँ सर पूछिए। मैं ये जानना चाह रहा था, नमस्कार सभी लोगों को, मैं डॉक्टर अब्दुल लतीफ रामपुर उत्तर प्रदेश से हूँ। क्या हिंदुस्तान में आज कौन कौन से ऐसे कब्बाली घराने हैं, जरा उनके कुछ नाम जानना चाह रहा जो कब्बाली की परंपरा को आज भी जिंदा रखे हुए हैं हिंदुस्तान में, ऐसे कौन से घराने हैं? मुझे जहां तक समझ में आ रहा है, कल इस बात की चर्चा हुई थी, तो एक तो सुहरावर्दी घराना जो है और दूसरे जकारिया का घराना है, फिर कादरी है, नक्शबंदी है, फिरदौसी है, कलंदरिया है, सत्तारी है, इस तरह के बहुत सारे छोटे छोटे घरानों की चर्चा होती है। लेकिन अब इस बारे में तो कल अगर आपने सवाल किया होता तो शायद पंडित जी वगैरह उसमें थे जुड़े हुए जी जी ज्यादा अच्छी तरह से, और हमारे बीज वक्तव्य में बहुत सारी चर्चा इसकी हुई थी, तो अब्दुल्ला से आपको ज्यादा ऑथेंटिक उत्तर मिल चुका होता, लेकिन कुछ घराने ये हैं जिनकी चर्चा मैंने आप। थैंक यू, शुक्रिया सर, शुक्रिया। अब्दुल्ला सर आप तो रामपुर में हैं, रजा लाइब्रेरी के हाँ। रूप में पूरा खजाना आपके पास है, और हाँ, सर, मैं वही। और कवाल बच्चे जो घराना है, जो निजामुद्दीन औलिया का मुख्य घराना है जिससे कवाल जुड़े रहे हैं, वो उनका जिक्र इतना जरूर आता है कि वो बुलंदशहर और अलीगढ़ के कुछ घरानों से संबंध रखते हैं, और आप ये जानते हैं कि जैसे जैसे खानकाहों में कवाली गाने की परंपरा कम होती गई और इसका व्यवसायीकरण होता गया, तब वो घराने जैसी स्थितियां नहीं रही, क्योंकि वो नियमों के साथ कवाली गाने नहीं, मतलब बल्कि उसके व्यावसायिक रूप से उसको अपना रहे थे, तो वे तमाम लोग जो परंपरागत कवाली घरानों से नहीं थे लेकिन वो शास्त्रीय रूप में शिक्षित रहे और उन्होंने कवाली को बहुत ऊंचाई पर पहुंचाया। नुसरत फतेह अली खान इसके बहुत बड़े उदाहरण है, वो किसी परंपरागत कवाली घराने से नहीं आते, लेकिन आधुनिक भारत में उसके फ्यूजन के सबसे बड़े फादर हम लोग नुसरत फतेह अली खान को मानते हैं। लेकिन निश्चित तौर पर इस पे घरानों को लेके मुझे लगता है कि रजा लाइब्रेरी और वहाँ आपको जरूर, हम लोगों की लिमिटेशन ये है कि हमें अरबी और फारसी और उर्दू में जो किताबें हैं हम उन्हें पढ़ नहीं पाते मूल टेक्स्ट, लेकिन आपके लिए शायद वो ज्यादा सुविधाजनक होगा सर, तो आप उसे एक बार देखिए। क्योंकि मैं बहुत नजदीक में हूँ वहीं रामपुर रजा लाइब्रेरी के,
असल में आपसे ये सवाल के बदले आपसे जवाब हम लोग चाहेंगे कि आप अगर उसमें कुछ और ज्यादा जोड़ सकें तो हम सभी श्रोताओं को ज्यादा सहूलियत होगी। शुक्रिया सर, सतीश पांडे जी बहुत बहुत शुक्रिया, कभी मैं मौका लगेगा तो जरूर बताऊंगा और उससे मदद लूंगा। मनीष जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर, थैंक यू। ये प्रोफेसर संजय पाटिल सर हैं आरबीएम कॉलेज से। जी सर, मैं प्रोफेसर संजय पाटिल महाराष्ट्र से। आवाज आ रही सर? हाँ सर, आप सवाल। आवाज आ रही सर? हाँ सर, सवाल पूछे। जी सर, हमारा वेबिनार चल रहा है भारतीय महाद्वीप में सूफी परंपरा और कवाली की विकास परंपरा पर। मेरा सवाल है, हाँ सवाल है सर, कुछ प्रपत्रों में भी आया कि मोइनुद्दीन चिश्ती और अमीर खुसरो जी, इन दोनों में से किसने इस परंपरा को भारतीय महाद्वीप में शुरू किया, इस पर अनेक विवाद भी है, तो इस पर सर जी की राय में पूछना चाहता हूँ। नहीं थोड़ा मोइनुद्दीन चिश्ती और अमीर खुसरो। हाँ तो क्या दोनों में से क्या, किसने क्या शुरू किया, आप क्या जानना चाह रहे हैं? कवाली की शुरुआत। कवाली की शुरुआत भारतीय महाद्वीप में मोइनुद्दीन चिश्ती ने या अमीर खुसरो जी ने की? मैं पांडे सर से कहूंगा। असल में कल इस बात पर चर्चा हुई थी कि अमीर खुसरो जी ने कवाली के रूप में लिखा, लेकिन जहां तक मैं समझ पाया मोइनुद्दीन चिश्ती जी ने एक तरह से गायन की परंपरा को स्थापित किया। हेलो, तो हेलो जी, आ रही आवाज? आ रही आपकी आवाज? आ रही है। मैं कह रहा था कि अगर कवाली की तरह से लेखन की बात आए तो अमीर खुसरो जी निश्चित रूप से उसके आरंभकर्ता बन सकते हैं, लेकिन एक जो दरगाहों में गायन की परंपरा शुरू हुई वहाँ ख्वाजा साहब का योगदान है, तो हम दोनों के महत्व को स्वीकार कर सकते हैं। ओके जी सर, ओके थैंक यू, धन्यवाद सर। एक अंतिम प्रश्न मैं ले रहा हूं सर, ये इनका नाम नहीं दिख रहा है, कुछ नंबर डिस्प्ले हो रहे हैं लेकिन मैं म्यूट कर रहा हूं। और ये 13855 करके नंबर डिस्प्ले हो रहा है, आपको अनम्यूट कर रहा हूं, आप कृपया अपना सवाल पांडे सर से पूछें। नहीं, वो नहीं जुड़ पा रहे। ठीक है सर, और तो एक रविंद्र जी हैं, रविंद्र जी पूछना चाह रहे हैं। हाँ रविंद्र भोरे जी पूछिए। नमस्ते। हाँ सर सवाल पूछिए, पांडे सर सुन रहे हैं। हाँ सुन रहा हूँ। आपके घर में बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट एक साथ चल रहे हैं, उनको बंद करिए, अदरवाइज हम आपकी आवाज नहीं सुन पाएंगे। सर बंद है? हाँ सर, आपकी आवाज नहीं ठीक ढंग से आ रही है। हाँ सर, फिर से ये कहाँ जा रहा है? कुछ डिस्टरबेंस है, उनकी आवाज आ नहीं रही है। आपकी आवाज नहीं आ पा रही है। नहीं सर, आपकी आवाज स्पष्ट रूप से हम लोगों तक नहीं पहुंच पा रही है। ठीक है सर, ओके ठीक है, मैं इस सत्र के अध्यक्ष
आदरणीय डॉक्टर सतीश पांडे सर और इस सत्र में जितने लोगों ने अपने प्रपत्र पढ़े, इस सत्र का संयोजन हमारे महाविद्यालय की वरिष्ठ प्राध्यापिका डॉक्टर रत्ना निम्बालकर मैम, आप सभी के प्रति मैं आभार ज्ञापित करता हूँ अपनी तरफ से, महाविद्यालय परिवार की तरफ से। जैसा कि हम लोगों ने शेड्यूल किया था कि ये सत्र हम 1 बजे तक चलाएंगे, फिर 1 से 2 बजे तक हम लोग भोजन के लिए अवकाश लेंगे और 2 बजे से अगला सत्र शुरू करेंगे। तो इस सत्र के समापन के साथ साथ 1 घंटे का हम लोग भोजनावकाश लेंगे और 2 बजे वापस अगले एक सत्र जिसकी अध्यक्षता डॉक्टर करुणाशंकर उपाध्याय जी करेंगे, उसके बाद 15-20 मिनट का समापन सत्र होगा। उसी सत्र में मैं आप लोगों को फीडबैक के फॉर्म के लिंक दे दूंगा जो आप लोग मुझे भर के भेज देंगे, और 1 हफ्ते के अंदर अंदर गूगल फॉर्म द्वारा आपको आपका सहभाग प्रमाण पत्र आपके ईमेल पे जल्दी से जल्दी प्रेषित करने की मैं कोशिश करूंगा। तो एक बार पुनः आप सभी का आभार, हम लोग वापस 2 बजे अगले सत्र के लिए मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद पांडे सर, हम सभी आपके प्रति आभारी हैं, आपने समय निकाला। सभी प्रपत्र वाचकों को मेरा आभार और आप सभी प्रतिभागियों को बहुत बहुत आभार। 2 बजे हम लोग दोबारा यहाँ मिलेंगे। धन्यवाद धन्यवाद शुक्रिया सर, शुक्रिया।